أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ جعل الذين كفروا فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله
माशाल्लाह। والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله الجبار العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته नहीं बस ठीक है।
आप ही के जलवों से आप ही के जलवों से हर तरफ उजाला है, आप ही के जलवों से आप ही के जलवों से हर तरफ उजाला है, हर तरफ उजाला है, ज़ुल्मतों से इंसान को आपने निकाला है, ज़ुल्मतों से इंसान को और उसको दीनों दुनिया की हर खुशी मुयसर है, उसको दीनों दुनिया की उसको दीनों दुनिया की हर खुशी मुयसर है, हर खुशी मुयसर है जिसने इश्क़े अहमद को अपने दिल में पाला है, जिसने इश्क़े अहमद को अपने दिल में पाला है, ज़ुल्मतों से हज़रत लफ़ो शेर लफ़ो नशर शेर समाअत फरमाएं। माशाल्लाह शाबाश। उनकी आमद से कब्र, उनकी आमद के बाद, उनकी आमद से कब्र, उनकी आमद से कब्र, उनकी आमद के हर तरफ अंधेरा था, हर तरफ उजाला है, हर तरफ अंधेरा था, हर तरफ उजाला है, ज़ुल्मतों से इंसान को और नगमाए आज़ा कर गूंजता है नाम का, नगमाए आज़ा बन कर, नगमाए आज़ा बन कर गूंजता है नाम का, गूंजता है नाम का, जिस तरफ नजर डालूं उनका बोलबाला है, जिस तरफ नजर डालूं उनका बोलबाला है, ज़ुल्मतों से इंसान को और मारिफत के दरिया के आप ही शनावर हैं, मारिफत के दरिया के, मारिफत के दरिया के आप ही शनावर हैं, आप ही शनावर बहरे इल्मो हिकमत को आपने खदाला है, बहरे इल्मो हिकमत को आपने खदाला है, ज़ुल्मतों से इंसान
और एक नजर करम की हो, हाल जाए कैसी पर एक नजर करम की हो, एक नजर करम की हो, हाल जार कैसी पर, हाल जार कैसी पर, आपने तो जरों को, आपने तो जरों को कह कशां में डाला है, आपने तो जरों को कहे कशाम डाला है, आप ही के जलवों से हर तरफ उजाला है, जुल्मतों से इंसान को। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على من قال لا نبي بعدي وأنا خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون صدق اللہ العلی العظیم۔ علماء کرام، بزرگان محترم، برادران ملت، محترم اور معزز خواتین، یوں تو میرے ذمے ہر سال ایک خوشگوار فریضہ ہوا کرتا تھا، وہ کل انشاءاللہ ادا ہوگا۔ آج ہمارے ساتھیوں نے کچھ حکم دیا ہے، میں اس کی تعمیل چند منٹ میں آپ کے سامنے کر کے اپنی جگہ لوں گا انشاءاللہ۔ ملک کے موجودہ حالات پر کچھ عرض کرنا ہے۔ میں نے کچھ شعر کہیں پر پڑھے تھے فیض احمد فیض کے، پہلے وہاں سے شروع کرتے ہیں کہ نثار میں تیری گلیوں کے اے وطن کے جہاں، نثار میں تیری گلیوں کے اے وطن کے جہاں، چلی ہے رسم کہ کوئی نہ سر اٹھا کے چلے، چلی ہے رسم کہ کوئی نہ سر اٹھا کے چلے، کوئی جو چاہنے والا طواف کو نکلے، نظر بچا کے چلے جسم، نظر جھکا کے چلے جسم و جاں بچا کے چلے۔ ہے اہل دل کے لیے اب یہ نظم بند و کشاد، کہ سنگ و خشت مقید ہیں اور سگ آزاد۔ سبحان اللہ، بہت ہو کیا رہا ہے بھائی، کہ جگہ جگہ کتے تو بھونک رہے ہیں، کوئی کہہ رہا ہے نظم بندی بھی کرنی چاہیے، کوئی کہہ رہا ہے کہ فلاں کو پاکستان بھیج دو، کچھ کتیاں بھی بھونکتی ہیں جی، لیکن ان کے لیے جو پتھر ہوتے ہیں مارنے کے لیے، ان کو بیڑیاں پہنا دی گئی ہیں، کتے اور کتیاں آزاد ہیں، اسی کو شاعر نے کہا ہے کہ سنگ و خشت مقید ہیں۔ ہے اہل دل کے لیے اب یہ نظم بند و کشاد، کے سنگ و خشت مقید ہیں اور سگ آزاد۔ یہ ہندوستان کا ماحول آج سے نہیں ہے، آزادی سے پہلے سے ہے، اور آزادی کے بعد اس میں بہت اضافہ ہوا جب ہمارے علماء، ہمارے اکابرین نے اس ملک کو آزادی کے لیے آزاد کرایا، قربانیاں دے کر کے یہ ملک آزاد ہوا۔ اس کے بعد سے آج تک اس ملک پہ جو حالات ہم پر گزرے خاص طور پر، وہ سب کے سامنے ہیں۔ ہزاروں فسادات ہوئے، تشریف لائیے، مسلمانوں کو کبھی یہ موقع نہیں ملا آج تک کہ وہ تھوڑا سا توجہ کریں اپنے اوپر، اپنے حالات پر، اپنے معاش پر، اپنے کاروبار پر، اپنی تعلیم پر، اپنی غربت پر۔ ہمیشہ کچھ نہ کچھ نیا نیا مسئلہ اچھال کر کے لاتے رہے، کبھی پرسنل لا کا مسئلہ جیسے آج کل پھر اچھالا گیا، کبھی مسلم یونیورسٹی کا مسئلہ، کبھی اردو زبان کا مسئلہ، کبھی فلاں مسئلہ، کبھی فلاں مسئلہ۔ مسلمان ہمیشہ اسی میں مصروف رہا، اپنی شناخت کے لیے مصروف رہا، اپنے تحفظ کے لیے مصروف رہا، اپنی شریعت کے تحفظ کے لیے اور بچاؤ کے لیے مصروف رہا، اپنے آپ پر اس نے کبھی آج تک غور کیا نہیں۔ پچھلے کچھ دنوں سے کچھ تحریکیں چل رہی ہیں، آپ کو صاحب کے سامنے ہیں،
लोग अपना हक मांग रहे हैं, मुसलमान भी मांग रहे थे कि भाई हमें भी इस मुल्क के रहने वाले आज़ादी के लिए कुर्बानियाँ दी, हमें भी हक देना चाहिए। तो फिर एक नया मसला खड़ा कर दिया बिला वजह का, कॉमन सिविल कोर्ट का। अभी कॉमन सिविल कोर्ट क्या है, कहाँ से आया है, मैं तो ये तफसील में बताऊँगा, लेकिन पहले ये बताता हूँ कि ये मसला बिला वजह खड़ा किया गया। कल थोड़ी सी तफसील हजरत मौलाना सोहराब साहब ने बताई थी कि गैर मुस्लिम दो अदालत में जाते हैं अपनी वरासत के लिए, अपनी वरासत तकसीम करने के लिए, फूला देवी और प्रकाश। जज साहब उनका फैसला देने के बजाय पर्सनल लॉ पर बात करने लगते हैं। जज साहब को चाहिए था कि उनका जो फैसला होता है उनके पर्सनल लॉ के मुताबिक या मुल्की कानून के मुताबिक, वो उसके मुताबिक फैसला कर देते, लेकिन जज साहब के दिमाग में तो पर्सनल लॉ बैठा हुआ था, कॉमन सिविल कोर्ट। वो उन्होंने फौरन हुकूमत को एक हुक्मनामा जारी किया कि हुकूमत बताए कि वो कॉमन सिविल कोर्ट के लिए क्या कर रही है। देखिए मसला किसी और का और तान टूटी कॉमन सिविल कोर्ट पर, और हुकूमत तो तैयार बैठी थी। फौरन लॉ कमीशन को ऑर्डर हुआ, लॉ कमीशन ने एक सवालनामा जारी कर दिया, वो सवालनामा हमारे सामने आ गया। मसला कॉमन सिविल कोर्ट का था, सवालनामा जितना आया उसमें 95-95% सवाल मुस्लिम पर्सनल लॉ के ताल्लुक से। ये शरारत नहीं है तो और क्या है, हमें शरारत समझते हैं। इसीलिए हमारे अकाबरीन ने और इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के तमाम बुजुर्गों ने मिलकर के तय किया कि हमें इस सवालनामे का बाइकाट करना है। दूसरी दस्तखती मुहिम शुरू हुई, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कामयाब हुई। तकरीबन 2 करोड़ के आसपास दस्तखतें खवातीन के और मर्दों की पर्सनल लॉ बोर्ड में पहुंच चुकी हैं, और अभी ये तहरीक जारी है, दस्तखती मुहिम की ख़त्म नहीं हुई है। लोग गलतफहमी का शिकार है कि वो तहरीक ख़त्म हो गई है, अभी भी जहाँ जहाँ दस्तखतें नहीं हुई हैं वहाँ दस्तखतें करवाई जा रही हैं। आप हजरात के यहाँ अगर न हुई हों तो यहाँ फॉर्म मौजूद है, फॉर्म लेकर के जाएं और दस्तखतें कराएं। ये हमारी शनाख्त का मसला है, हमारी वजूद का मसला है, और हुकूमत इसका फ़ायदा उठाती है। हुकूमत समझती है कि मुसलमान अपने आप को तो बर्बाद कर सकता है, अपना कारोबार बर्बाद कर सकता है, अपना दीन किसी हाल में बर्बाद नहीं कर सकता, इसलिए वो बार बार इस तरह के मसाइल उठाती है, और बहुत मजबूत जवाब देने की जरूरत है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने जवाब दिया है और आइंदा भी जवाब देंगे इंशाल्लाह। मैं इसकी तफसील अभी थोड़ा सा और आपको बताना चाहता हूँ कि कॉमन सिविल कोर्ट क्या है, कहाँ से आया, ये मुमकिन भी है या नहीं। दोस्तों हमारा एक दस्तूर है इस मुल्क का, और ये दस्तूर बहुत जामे दस्तूर है, सारे लोगों ने मिलकर के बनाया है, बहरहाल इंसानों का बनाया हुआ है, बहुत ज़्यादा तरमीमात भी इसमें हुई हैं, इसमें भी शक नहीं है, लेकिन बहरहाल एक अच्छा दस्तूर है। उसमें हमारे बुजुर्गों में मुस्लिम नुमाइंदे भी शामिल थे, तकरीबन 18 से 20 तक मुसलमान नुमाइंदे दस्तूर साद असम्बली में थे, कुछ मुस्लिम खवातीन भी उसमें शामिल थी। तो दस्तूर बाकायदा बना है हमारे यहाँ, और एक मुकम्मल दस्तूर है। वो दस्तूर क्या कहता है, पहले मैं वो दस्तूर आपको बताऊँगा, उसके बाद फिर कानून क्या कहता है, फिर मैं कानून आपको बताऊँगा, फिर सड़कों पर क्या हो रहा है वो भी मैं आपको बताऊँगा। चंद मिनट तवज्जो फरमा लें। हमारा एक दस्तूर है, उसमें बहुत सारी दफ़ात हैं, 400-500 के करीब हैं तकरीबन। उसमें कुछ इब्तदाई जो दफ़ात हैं, दफ़ा नंबर 1 से लेकर के दफ़ा नंबर 11 तक, दफ़ा 1 से दफ़ा 11 तक तो तमहीदी दफ़ात हैं, तारुफ कराया गया है कि ये हिंदुस्तान, ये इंडिया जो कि भारत है। दिलचस्पी के तौर पर, लतीफ़े के तौर पर मौलाना एक बात मैं अर्ज़ करता हूँ जी, कि हम लोग यहाँ रहते हैं इसको हिंदुस्तान कहते हैं। अच्छा। दस्तूर में हिंदुस्तान कहीं नहीं है, पूरे दस्तूर में 500 सफ़े का दस्तूर है, हिंदुस्तान का लफ्ज ही नहीं है जी बेशक। उसमें तो ये है कि इंडिया जो कि भारत है, दस्तूरी हिसाब से हमारे मुल्क के दो नाम है, एक इंडिया और एक भारत। और इसका अंदाजा जब हुआ, जब SC ST और OBC की जो तंजीमें हैं, वामन मिश्राम की, भारत बचाओ आंदोलन, बाम सेफ वगैरह, उनके सामने जब हिंदुस्तान बोला जाता है तो वो बहुत सख्त एतराज करते हैं, बल्कि बुरा मानते हैं। बेशक। क्या आप हिंदुस्तान क्यों कहते हो, ये हिंदुओं का मुल्क थोड़ी है। अब तो बाद लोग चिढ़ाने के लिए फिरका परस इसको हिंदू स्थान भी कहने लगे हैं, इसकी कोई दस्तूरी हैसियत नहीं, आप इसको समझ लीजिए। हम लोग कहते हैं, कहते चले आए, ये हमारा मुहावरा है, बरसों से कहा जा रहा है, वो अलग बात है, लेकिन दस्तूर में इसका नाम इंडिया है और भारत है। खैर, तो 1 से लेकर के 11 तक इस तरह की तमहीदी दफात हैं। फिर दफा नंबर 12 से लेकर के दफा नंबर 35 तक कुछ बुनियादी हुकूक यहाँ के बाशिंदों को दिए गए हैं। ये मैं चाहता हूँ कि हमारे एक एक बच्चे को ये सब याद हो जाए,
ताकि दस्तूरी तौर पर हम बिल्कुल कानूनी तौर पर हमारा एक एक बच्चा तैयार रहे, इसलिए मैं जगह जगह इन चीज़ों को दोहरा रहा हूँ। आज मुझे यहाँ नहीं बोलना था, लेकिन ख़ास करके बोल रहा हूँ कि यहाँ पर समझदार लोगों का मजमा आता है, उन्हें याद रखना चाहिए कि दफ़ा नंबर 11 से दफ़ा नंबर 1 से लेकर के दफ़ा नंबर 11 तक तो तमहीदी दफ़ात हैं, तारुफी दफ़ात हैं, फिर दफ़ा नंबर 12 से लेकर के दफ़ा नंबर 35 तक, आर्टिकल 12 से लेकर के आर्टिकल 35 तक जो दफ़ात हैं उसमें यहाँ के रहने वालों को बुनियादी हकूक दिए गए हैं तमाम लोगों को, किसी भी मज़हब के मानने वाले हों। मसलन पूरे हिंदुस्तान में हर एक यहाँ के बाशिंदे को कहीं भी रहने का हक़ है, कहीं कारोबार भी करने का हक़ है, मुकम्मल बोलने की आज़ादी है, ये सारे हकूक़ हैं, ये बुनियादी हकूक़ कहते हैं, इनको फंडामेंटल राइट्स कहा जाता है। नोट कर लीजिए जो लोग नोट करना चाहें। और इन्हीं फंडामेंटल राइट्स में अकलियतों के लिए, मुसलमानों के लिए कुछ खसूसी हकूक़ भी दिए गए हैं, वो दफ़ा नंबर 25 से लेकर के दफ़ा नंबर 30 तक 6 दफ़ात हैं, दफ़ा 25, दफ़ा 26, दफ़ा 27, दफ़ा 28, दफ़ा 29, दफ़ा 30, ये 6 दफ़ात हैं। उन 6 दफ़ात में हमें जो हकूक़ दिए गए हैं मुसलमानों को, ईसाइयों को, दीगर अकलियतों को, कि यहाँ पर उन्हें रहने का हक़ है, अपनी पूरी शनाख्त के साथ, कुर्ता पैजामे के साथ, बुर्का और हिजाब के साथ मुकम्मल रहने का यहाँ पर हक़ है, इबादत करने का हक़ है, मस्जिदें बनाने का हक़ है, मदरसे बनाने का हक़ है, अपने स्कूल बनाने का हक़ है, और अपने मजहब की तबलीग करने का भी हक़ है, ये भी दस्तूर ने हक़ दिया। ये बुनियादी हकूक़ है, फंडामेंटल राइट्स, और यही दस्तूर कहता है, दस्तूर की 17 या 18 ये कहती है कि ये ऐसे हकूक़ हैं कि इनमें कोई तब्दीली नहीं कर सकता, अदालत इनके खिलाफ फैसला नहीं दे सकती, ये बुनियादी हकूक हैं, फंडामेंटल राइट्स, हिंदुस्तान की कोई अदालत इनके खिलाफ फैसला नहीं कर सकती, पार्लियामेंट इनके खिलाफ कानून पास नहीं कर सकती, ये फंडामेंटल राइट्स हैं, दस्तूर ने कहा है, जब तक इन दफात में तरमीम ना हो जाए। ये बुनियादी बात मैं अर्ज कर रहा हूं, इसमें कोई तब्दीली नहीं हो सकती। अब मैं आपको बताता हूं फिर ये कॉमन सिविल कोड की बात कहां से आती है, दस्तूर का दूसरा हिस्सा। अब दस्तूर का एक दूसरा हिस्सा है, दस्तूर बनाने वालों ने कुछ ख्वाब देखे, उनको ऐसा लगा कि काश हमारा मुल्क ऐसा होता जहां सारे मालदार होते, सारे एक जैसे होते, ऊंच नीच का फर्क ना होता, शराबबंदी होती, ये सारे ख्वाब थे जो लोगों ने देखे। तो दफ़ा नंबर 36 से लेकर के दफ़ा नंबर 51 तक, ये भी नोट कर लीजिए, ये रहनुमा उसूल हैं, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स कहलाते हैं, दफ़ा 36 से लेकर के दफ़ा 51 तक ये रहनुमा उसूल हैं, उन रहनुमा उसूलों की दफ़ा 44 से कहती है, देखिए कॉमन सिविल कोड कहाँ से आ रहा है मैं बताता हूँ, दफ़ा 44 से कहती है कि ममलिकत हुकूमत इस बात की कोशिश करे कि सारे हिंदुस्तान में एक जैसा मजहब हो जाए। ये ख्वाब है, हकीकत नहीं है, ये ख्वाब है, हकीकत नहीं है, एक जैसे लोग हो जाएं। ये जब दस्तूर की दफा शामिल की जा रही थी तब उस वक्त मुसलमान जो वहां मिंबर थे उन्होंने सख्त एतराज किया था, कहा था कि ये दफा हमारे जो बुनियादी हकूक दफा 25 से लेकर के दफा 30 तक जो आपने हमको दिए हैं, ये दफा हम छीन सकती है, एक हाथ से आप हकूक हमको दे रहे हैं और दूसरे हाथ से छीन रहे हैं, ये क्या बात है। तो उस वक्त दस्तूर साज असम्बली के जितने भी मेंबरान थे, डॉक्टर अंबेडकर उसके सरबरा थे, उन्होंने कहा था कि ये तो एक ख्वाब है, ऐसा मुमकिन ही नहीं है, और उनका जुमला है कि कोई पागल हुकूमत ही ऐसी बात कर सकती है जिससे यहां पर अफरा तफरी मच जाए हिंदुस्तान में, ये उनका जुमला है, कोई पागल हुकूमत ये हुकूमत कर रही है, पागल हुकूमत है 36 इंच के सीने वाली, 56 इंच के हजरत, हाँ माफ कीजिए 56, माफ कीजिएगा, वो असल में हुआ ये है कि मैं 6 दिसंबर को मौलाना लतीफा जी 6 दिसंबर को एक प्रोग्राम में मैं गया बाबरी मस्जिद के ताल्लुक से, बहुत सारे लोग थे अलग अलग मजाहिब के, वहाँ पर एक नेता थे बहुत एक हिंदुस्तान के, उन्होंने एक बात कही, मैं उन्हीं के हवाले से नकल कर रहा हूँ,
जो भी जिम्मेदारी उन नेताजी की जरूरत पड़ेगी नाम भी ले लूंगा जी। उन्होंने कहा भाई कि 56 इंच का सीना मैंने देखा किसका होता है। बोले किसी इंसान का तो होता नहीं, 56 इंच का सीना किसी इंसान का तो होता नहीं। जानवरों में मैंने नापा, किसी का छोटा होता है किसी का बड़ा होता है, 56 इंच का ठीक नहीं होता। बोले एक जानवर है जिसका सीना 56 इंच का होता है, कौन सा जानवर है? गधा। ये उन्होंने कहा, मैंने नहीं नापा। बोले गधे का सीना 56 इंच का होता है। अब ये गधे का सीना 56 इंच का होता है और पागल हुकूमत ये काम कर रही है, दोनों को आप मिला दीजिए, क्यों कर रही है? बहरहाल तो मैं अर्ज कर रहा था कि ये उन्होंने दस्तूर साज असेंबली के जो मेंबरान थे उन्होंने यकीन दिलाया कि ऐसा मुमकिन नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता, लेकिन हमारी हुकूमत जबरदस्ती करना चाहती है तो हम अपनी हुकूमत से कुछ दरख्वास्त करते हैं कि भाई दफा नंबर 36 से लेकर के दफा नंबर 51 तक बहुत सारे ख्वाब हैं, तो सबसे पहले आप दफा 44 को क्यों पूरा कर रहे हो भैया? दफा 39 को पूरा कर दो, दफा 39 भी डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में से है, रहनुमा उसूलों में से है। दफा 39 क्या कहती है कि भाई यहां सारे लोग बराबर होने चाहिए, गरीबी और अमीरी का फर्क खत्म हो जाना चाहिए, दौलत की मसावी तकसीम होनी चाहिए। क्या ऐसा हो गया है? 1947 में जब मुल्क आजाद हुआ तब अंबानी का नाम कोई नहीं जानता था, अडानी का नाम कोई नहीं जानता था, आज क्या हो रहा है? अंबानी कहां पहुंच गए? अब तो रेलवे भी उनके कब्जे में जाने वाली है, ऐसा सुनने में आ रहा है जी। दूसरे और कहां पहुंच गए? और बाकायदा यह तहकीक हुई है कि इस मुल्क के अंदर 94% तिजारत एक मखसूस तबके के हाथ में है, 92% जमीन एक मखसूस तबके के हाथ में है। तो पहले आप ये करो, गरीबों में उनकी दौलत बांट दो, गरीबों में वो जमीनें बांट दो। आपने काला धन लाने का वादा तो किया था ना भाई, काला धन तो नहीं लाए, अपना जो था बेचारों का गरीबों का वो भी ले लिया, अब सारे लोग लाइन में हैं तो आप रोते हैं। इस तरह आप अपने पापों को वो इस तरह से धो देता है, देश जब गुस्से में होता है वो रो देता है। वाह वाह, वो इस वक्त का मौजू वो नहीं, तो मैं अर्ज कर रहा था पहले ये पूरा कर दो। चलो ये नहीं पूरा करते तो गांधी जी का ख्वाब था दफा 47 के पूरे मुल्क में नशाबंदी होनी चाहिए, बापू का ख्वाब कब पूरा करोगे भाई? बिहार में, गुजरात में यूं तो आपने कानून बना दिया, नशे बंद हो गए पूरी तरह से। क्या बंद हो गए पूरी तरह से? गरीबों की भट्टियां तो बंद हो गई, सड़क किनारे जो गरीबों के ठेके थे शराब के वो तो आपने बंद करा दिए, 5 स्टार में तो अभी भी वैसी शराब मिल रही है बाहर की जो आती है। ये कैसे बापू का ख्वाब आपने पूरा किया? पहले इसको तो पूरा करो और आगे बढ़िए। दफा 38 डायरेक्टिव प्रिंसिपल की दफा 38 तो ये कहती है कि इस मुल्क से बेरोजगारी का खात्मा हो जाना चाहिए। हो गया 70 साल में हुआ, बेरोजगारी बढ़ी है या कम हुई है? बढ़ी। और दफा 41 कहती है कि जितने बीमार हैं, जितने कमजोर हैं, जितने ऐसे लोग हैं जो काम नहीं कर सकते, जितने बूढ़े हैं, उन सबको भत्ता मिलना चाहिए बेरोजगारी का, कमजोरी का। जिनके पास मकान नहीं है उनको मकान फराहम किया जाना चाहिए, शेल्टर फराहम किया जाना चाहिए। ये कब करोगे भाई? सिर्फ दफा 44 याद है? मसला ये नहीं, मसला है हमको उलझाना। सोच लीजिए आप, मैं आगे बताऊंगा कि ये पहली कोशिश नहीं है, इससे पहले भी कोशिश हुई है यकसा सिविल कोड लाने की और जो बुरी तरह मुंह के बल गिरे हैं। इन्होंने एक मरतबा सोचा कि इस मुल्क में 85% हिंदू हैं, तो हम लोग ऐसा करेंगे पहले हिंदुओं में यकसा एक कानून बना दें। तो 1956 में एक हिंदू कोर्ट बिल लाए, थोड़ी तवज्जो फरमाएंगे तो आपको समझ में आएगा क्या साजिश थी और किस तरह से मुंह के बल गिरी ये साजिश। अल्लाह ने, अल्लाह का इंतजाम, 1956 में एक बिल लाए, हिंदू कोर्ट बिल, और उस बिल से लाने से पहले उन्होंने हिंदुओं की ये तारीफ की कि हिंदू कौन है? जो हिंदू है वो भी हिंदू है,
जो सिख है वो भी हिंदू है, जो बुद्ध है वो भी हिंदू है, जो कबायली है वो भी हिंदू है, जो आदिवासी है वो भी हिंदू है, ये सारे 85% हो गए। इनके लिए वो एक कानून लाए, बहुत सी बातें उन्होंने उसमें इजाफा किया, भाई हिंदू मजहब में तलाक का कोई तसव्वुर नहीं, उनके यहाँ एक मरतबा शादी हो गई तो जन्म जन्म का बंदर, उसमें उन्होंने तलाक भी दाखिल की। हिंदुओं के यहाँ बाकायदा वरासत का कोई तसव्वुर नहीं, जो भी बड़ा लड़का वारिस हो जाता है अगर दूसरे लड़के हुए तो उस वारिस के वो नौकर बन जाते हैं, दास, बड़ा तो युवराज होता है बाकी दास होते हैं। उन्होंने वरासत भी दाखिल किया। तो आज के ये जो शरपसंद हैं फिरका परस्त, उस वक्त उन्होंने बहुत शोर मचाया, आप अखबारात उस वक्त पढ़ लीजिए कि ये तो मुसलमान कानून, इस्लामी कानून नाफिस करने की कोशिश हो रही है, बहुत शोर शराबा मचा, लेकिन वो बहरहाल नाफिज हो गया। अब नाफिज होने के बाद क्या हुआ साहब, सबसे पहले तो बुद्धिस्टों ने एतराज किया, भाई हमको हिंदू क्यों बना दिया आपने, हम हिंदू नहीं है, हमको आप अलग करो। जैनियों ने एतराज किया, हमको अलग करो। कबायलियों ने एतराज किया, भाई एक एक कबायली एक एक दर्जन शादी करता है, आदिवासियों में एक औरत की कई कई शादियां होती हैं, उनका अपना दस्तूर है, सब वो भी अलग हो गए। अब बचे हिंदू सिर्फ, उनमें भी साहब एतराज हुआ। जुनूब का जो हिंदू है उनके यहां अपनी सगी भांजी से शादी बहुत मुबारक शादी, साउथ में अभी भी होती है। एक आध नाम भी मैंने बताए थे, जब मुझे पता चला तो मैंने पता लगाया भाई कि कोई ऐसा मशहूर आदमी है जिसने अपनी सगी भांजी से शादी की हो। तलाश करने के बाद एक नाम मुझे पता चला, वो कोई फिल्म में काम करता है देवानंद, उसका कोई भाई था चेतन आनंद, पता चला कि उस चेतन आनंद ने अपनी सगी भांजी से शादी की थी। और भी कुछ नाम पता चले, अभी वो कंफर्म नहीं है इसलिए वो नाम लेना मुनासिब भी नहीं, लेकिन बहुत हद तक तो है कि वो सही होगा, लेकिन अभी वो नाम किसी वक्त और बता दिए जाएंगे, अभी कंफर्मेशन का मौका नहीं मिला। तो अब इस पर भी हंगामा हुआ, साउथ के जो रियासती थी उन्होंने एतराज किया कि भाई ऐसा कैसा हो सकता है, तो उसमें फिर अमेंडमेंट हुआ। क्या अमेंडमेंट हुआ कि भाई जो मकामी जैसा रस्म और रवाज है वैसे तौर पर रियासतें चाहें तो अपना कानून बना सकती हैं। तो अब सब साउथ का कानून हिंदू अलग हिंदू कोर्ट बिल है, नॉर्थ का हिंदू कोर्ट बिल अलग है। तो भैया जब तुम एक कम्युनिटी को यकसानियत नहीं ला सके, पूरे मुल्क में सबको कैसे यकसा कर लोगे, कैसे मुमकिन है भाई। अजान हो रही है यहाँ पर, हम लोग नमाज पढ़ते हैं इंशाल्लाह, प्रोग्राम खत्म होने के बाद आप हजरात तशरीफ रखें, अभी उलमाए किराम के बयान भी होंगे, ये मैंने दरमियान में बात बता दी। तो मैं अर्ज कर रहा था कि सबको आप यकसानियत में कैसे ला करके दे देंगे। यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं जिनको आपने हथियार रखने की इजाजत दी है, सिखों को कृपान रखने की, सारे लोगों को आप हथियार लेके चलने की इजाजत दे देंगे। कुछ लोग ऐसे हैं जिनको आपने नंगे रहने की इजाजत दी, हालांकि IPC के तहत नंगा रह करके सड़कों पर घूमना जुर्म है, कितने साल की सजा है, 5 साल की। कुछ लोगों को आपने वो इजाजत दी तो आप सबको नंगा करेंगे क्या, या सबको कपड़े पहनाएंगे, तभी तो यकसानियत आएगी ना, कैसे मुमकिन है। तो ये तो मुमकिन नहीं है। तो पहली कोशिश का हासिल हुआ, एक कोशिश और हुई, स्पेशल मैरिज एक्ट बना। आज भी वो है वो कानून। वो क्या था स्पेशल मैरिज एक्ट, कि जो अपने मजहब के मुताबिक शादी नहीं करना चाहता, जो जोड़ा लड़की या लड़का, वो अगर चाहे तो रजिस्ट्रार के यहाँ जा करके अपनी शादी रजिस्टर्ड करा सकता है, वो शादीशुदा माना जाएगा। आज भी शादियां होती हैं, कोर्ट मैरिज हम लोग कहते हैं जिसको, स्पेशल मैरिज एक्ट, उसमें बहुत सारे लोग हैं। मत कभी ऐसा होता है कि लड़का हिंदू है लड़की मुसलमान है, लड़की मुसलमान है लड़का, मतलब ये किस तरह से लड़का मुसलमान है लड़की हिंदू है, या दोनों मुसलमान हैं दोनों हिंदू हैं, अपने अपने मजहब के मुताबिक किसी वजह से शादी करते हैं, तो ऐसा होता है। लेकिन कितने लोग करते हैं, आपने कभी गौर किया है समाज में, हम सब लोग समाज में रहते हैं, अपने आसपास आप नजर दौड़ाएं, बड़ी एहतियात से मैंने अंदाजा लगाया, सिर्फ 2% लोग। अगर 125 करोड़ के इस मुल्क के अंदर हर साल अगर एक
करोड़ शादियां होती हैं तो उनमें 2% लोग तो शायद ऐसे होंगे जो कोर्ट मैरिज करते होंगे, बहुत एहतियात से, बहुत मुबालगे के साथ कह रहा हूँ, वरना हो मुमकिन है इससे भी कम हो। बाकी सब लोग अपने रस्म व रवाज के मुताबिक करते हैं, जिनको निकाह करना है निकाह करते हैं, जिनको फेरा करना है फेरे करते हैं, वरमाला डालते हैं। तो बहरहाल तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि स्पेशल मैरिज एक्ट बना तो उसमें मुश्किल से 2% लोग ऐसे होंगे कि जो उसके तहत जाते होंगे। अब वो 2% सबसे पहले तो नतीजा ये निकलता है कि 98% लोग ऐसे हैं जो इस मुल्क में यकसानियत को पसंद नहीं करते, सिर्फ 2% वहाँ जाते हैं, 98% ऐसे हैं जो नहीं जाते। इसका मतलब वो लोग यकसान सिविल कोर्ट को पसंद नहीं करते, वरना यकसान सिविल कोर्ट जैसा एक कानून है उस पर अमल करते। अब वो जो 2% जाते हैं उनका हश्र क्या होता है कि 1% तो जेल चले जाते हैं, तो बारह वो 2% में जाते हैं तो 1% जेल चले जाते हैं, लड़की भगा करके शादी होती है, जाहिर बात फिर माँ बाप उसमें केस करते हैं, 498 होता है, 376 होता है, और क्या होता है कैसे होता है वो सब बचे 1%। अब 1% में 0.5% तो ऐसे होते हैं जिनको माँ बाप फिर वापस लौटा लेते हैं, समझा लेते हैं, भैया आ जाओ मुसलमान हो तो मुसलमान जैसी कर लो, हिंदू तो हिंदू जैसी कर लो। 0.5% लोग शायद कॉमन सिविल कोर्ट में शादी करते हैं, 99.5% लोग इस मुल्क के ऐसे हैं जो कॉमन सिविल कोर्ट को पसंद नहीं करते। इसका मतलब फिर आप कैसे इसको लागू करना चाहते हैं, सवाल ही नहीं पैदा होता। ये बात तो समझ रहे हैं, इसलिए उन्होंने अपने तर्कस से एक और तीर निकाला है, वो है तलाक का, 3 तलाक का। बहुत अहम बात हजरत है, अगर मुझे आप इजाजत दें, बस दो मिनट में मैं करके इंशाल्लाह। बहुत उन्होंने एक तर्कस से कानून निकाला साहब 3 तलाक का, उन्हें अंदाजा है, हुकूमत बहुत होशियार है, वो समझती है कि कहाँ पानी मर रहा है, कौन सी कमजोर नस है, कहाँ पर जर्ब लगानी चाहिए। उन्होंने फौरन ये कानून निकाला, उनको पता है कि तलाक में इख्तिलाफ है, कुछ लोग हैं ऐसे जो 3 को 1 कहते हैं। साहब वो ये हुआ कि 3 तलाक बिल्कुल शरीयत के खिलाफ, संविधान के खिलाफ, फला के खिलाफ, इंसानियत के खिलाफ। अरे तुम अपनी अपनी देखो भैया, शरीयत में क्या है, जो नहीं खुद राह पर औरों का हादी बन गया, अपनी बीवी छोड़कर गैरों का काजी बन गया। अरे अपनी बीवी को देखो। खैर जानबूझ करके उन्होंने ये निकाला कि यहाँ पर कुछ लोग ऐसे इख्तलाफ हैं, हालांकि गलत है, यहाँ 3 तलाक में कोई इख्तलाफ नहीं है, एक साथ 3 दी जाएं या अलग अलग दी जाएं इसमें इख्तलाफ है। सारे लोग सुन लें, पूरे तमाम उलमाए किराम के सामने मैं कहता हूँ, हमारे अहले हदीस हजरात जो कहते हैं कि एक साथ अगर 3 तलाकें दी जाएं तो 1 होंगी, अगर अलग अलग दी जाएं तो उनके यहां भी 3 हो जाएंगी। लेकिन हुकूमत ऐसा नहीं कहती, हुकूमत तो कहती है कि हमको 3 तलाक चाहिए ही नहीं, ना एक साथ ना अलग अलग। ये शरीफ मुदाखलत है, ये बुनियादी बात है, आप इसको समझ लीजिए। हुकूमत तो 3 तलाक के खिलाफ है, ना उसको साथ में चाहिए ना अलग अलग चाहिए। इस बात को अहले हदीस हजरात भी समझते हैं, इसीलिए सारी मिल्लत के साथ वो आज भी खड़े हुए हैं कि शरीयत में मुदाखलत है। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के साथ भी वो लोग इसीलिए खड़े हुए हैं कि शरीयत में मुदाखलत है। और अभी जो भोपाल का मसला, इलाहाबाद हाई कोर्ट का मसला बता करके मैं बात खत्म करता हूं कि मारो घुटना फूटे आंख, इसी को कहते हैं। वहां जो इलाहाबाद हाई कोर्ट का एक मसला था, वो तलाक का मसला था ही नहीं भाई, वो तो तलाक ना होने का मसला था। वहां तो एक साहब ऐसा था कि किसी ने शादी की, बेचारा शादी करके दुबई चला गया। दिलचस्प बात है, लतीफा भी है, हकीकत भी है और अफसोसनाक भी है कि वो शादी करके बेचारा दुबई चला गया। अब उसकी बीवी ने यहां दूसरी शादी कर ली, वो दुबई से पता चला बेचारा भागा भागा हिंदुस्तान आया फिर से कि भाई ये क्या हुआ, मेरी बीवी तो हाथ से चली गई। उसने बीवी के घर वालों से राबता किया, बीवी के घर वालों ने अदालत में केस कर दिया कि हमको धमका रहा है, इसके खानदान वाले हमको धमका रहे हैं। बताइए, वो कहता है मैंने तलाक दी नहीं, मुझे मेरी बीवी वापस चाहिए। अदालत में मामला चला गया, अदालत ने फैसला दिया, फैसला सही दिया अदालत ने, बीवी की बात नहीं मानी। लेकिन साहब 3 तलाक पर वहां भी तबसरा क्यों भाई, ये तो मामला तलाक का था नहीं, फिर आपने तबसरा क्यों कर दिया, वो कोई फैसला नहीं था। बिना वजह लोगों ने उसको उठा करके फैसला फैसला चिल्लाने लगे, वो तो एक जज का अपना तबसरा था, अपना ऑब्जर्वेशन था, उसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। असल मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है,
और ये जो इस तरह की कोशिशें हैं ये सुप्रीम कोर्ट को मुतासिर करने के लिए इस तरह के बयानात आते हैं, सुन लीजिए, ताकि सुप्रीम कोर्ट को मुतासिर करके इसके खिलाफ फैसला दिलवाया जाए और उसकी कोई हैसियत नहीं। अब इसका हल क्या है? हल हमारे पास है। एक तो जो हमारी इज्तिमाई कोशिशें हैं इस्लाह माशरा की, वो जारी रहनी चाहिए, और इसके बावजूद अगर कुछ मामलात ऐसे आते हैं जो हमारे आपस के हैं तो उनको सरकारी अदालतों में नहीं जाना चाहिए, हमें आपस में मिल बैठ करके हल करना चाहिए। उलमा की कमेटियां बनाई चाहिए जो इन मामलों को हल करें, जहां बाकायदा मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से दारुल कजा कायम है वहां ये इस तरह के मामला दारुल कजा में जाकर के पेश करना चाहिए, ताकि लोगों को इस्लाम का को बदनाम करने का मौका न मिल सके। यह है करने का काम। और शादी से पहले और शादी के बाद भी लड़के की भी और लड़के की भी काउंसलिंग का इंतजाम किया जाए, ये बहुत अहम बात है, ताकि उन्हें पता चले कि शादी क्या होती है, निकाह क्या होता है, निकाह के बाद जिम्मेदारियां क्या होती हैं। और इसकी कोशिश अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने बम्बई में छोटे पैमाने पर शुरू की है, इंशाल्लाह इसको और आगे बढ़ाएंगे। यहाँ उलमाए किराम तशरीफ रखते हैं, उनकी खिदमत में एक आखिरी दरख्वास्त करके मैं बैठ जाऊँगा कि हमारे उलमाए किराम निकाह पढ़ाते हैं। निकाह से पहले आम तौर पर 15 मिनट 20 मिनट एक तकरीरें होती हैं, हजरत मौलाना सईदुर्रहमान साहब, मौलाना मुफ्ती हुज़ैफ़ा साहब वगैरह समाअत फरमाएं, खुसूसी 15 से 20 मिनट तकरीरें होती हैं। उस 15 से 20 मिनट में जहाँ निकाह की हिफाजियत, अहमियत, ज़िंदगी गुजारने के तरीके बताए जाते हैं, वहाँ तलाक का मसला भी बताया जाए कि अगर मामलात ख़राब हों तो उसका कुरानी तरीक़ाकार क्या है, किस तरह से हकम बनाया जाए, किस तरह से क्या किया जाए। लोगों को हो सकता है शुरू में एतराज़ हो कि साहब निकाह के मौके पर तलाक का क्या जिक्र है, लेकिन जब हम खुतबा पढ़ते हैं तो उसमें बाकायदा मौत का भी जिक्र है, वला तमूतुन्ना इल्ला वअंतुम मुस्लिमून। शादी के मौके पर जब मौत का जिक्र हो सकता है तो बेहतर जिंदगी गुजारने के लिए तलाक का जिक्र क्यों नहीं हो सकता? उलमाए किराम इस पर गौर फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وسندنا وشفيعنا محمدا صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا ظهرت الفتن أو البدع وثبت أصحابي فليظهر العالم علمه فإن لم يفعل فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل الله له صرفا ولا عدلا أو كما قال عليه الصلاة والسلام جناب صدر محترم حضرات علماء کرام عزیز نوجوانوں اور بزرگوں اور باوقار ماؤں اور بہنوں ये इजलास तहफ़ुज़े सुन्नत और अज़मत सहाबा तहफ़ुज़े शरीयत के मुक़द्दस उन्वान से मुनक़िद होता है और जिसमें अकाबिर उलमा, असातिज़ा, मशायख़, मशहूर मुकर्ररीन और खुतबा शिरकत करते रहते हैं। आज की इस नशिस्त में भी थोड़ी देर में
जानशीन इमाम अहले सुन्नत अकाबिर उलमा और बुज़ुर्गों के मोतमद अज़मत सहाबा और दिफाए सहाबा के अलमबरदार आलिम रब्बानी हज़रतुल उस्ताद मौलाना अब्दुल अलीम साहब फारूकी दामत बरकातहुम के कीमती बयान से आप हजरात मुस्तफीज होंगे। मेरे अंदर न लियाकत है न इल्मी काबिलियत है, मगर मुफ्ती सईदुर रहमान साहब ने इस साल मुहर्रमुल हराम के महीने में मुझे इस इस्लास में शिरकत का हुक्म दिया था। दरमियान में कोई राबता कायम नहीं हुआ। चंद रोज़ कबल उन्होंने फिर मुझे याद किया। हज़रत मौलाना ने फरमाया ये कार खैर है, उलमा का काम है, इसमें शिरकत करना ज़रूरी है। बाहर सूरत में हाजिर हो गया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़ति वल जलाल से दुआ कीजिए अल्लाह ताला आज की इस नशिस्त को अपनी रहमत खासा से शरफ़ कबूलियत अता फ़रमाए, इसके फ्यूज़ और बरकात को आम और ताम फरमाए, हक को हक कहने, हक को हक समझने और मानने की तौफीक अता फरमाए, बातिल को बातिल समझने और उससे बचने की तौफीक अता फरमाए। मेरे भाइयों और मेरे अजीज़ों, इस इजलास का जो उन्वान है वो मुरक्कब है, अज़मत सहाबा तहफ़ुज़ सुन्नत, और ये दोनों जो इसके जुज़ हैं ये आपस में लाजिम मलजूम हैं, दोनों में गहरा ताल्लुक़ है, ज़बरदस्त मुनासिबत है दोनों में। इसलिए कि तहफ़ुज़ सुन्नत सुन्नत अल्लाह के पैगंबर मदनी आका ताजदार मदीना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक तरीक़ा, आपकी सीरत, आपके अफ़ाल मुबारका, अक़वाल सादिका, आपकी रोशन तालीमात, आपके मौजिज़ात, आपका सरापा, आपका हुलिया, आपकी अदाएं, हर एक में उम्मत के लिए रहबरी है, और इन तमाम चीज़ों का इल्म उम्मत को सहाबे किराम ही से हुआ है। बेशक बेशक, सहाबे किराम ही से हुआ है, इसलिए कि अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक एक अमल को, एक एक अदा को, एक एक हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम के पहलू को साहबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहि मजमईन ने आँखों से देखा भी, कानों से सुना भी, और उसके बाद इंतहाई एहतियात के साथ उसको जमा फरमाया है। और क्यों न जमा फरमाते, रब्बुल इज़्ज़ति वल जलाल ने साहबे किराम को अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी उम्मत के दरमियान में वास्ता बनाया है, अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफाकत के लिए, कुरान और सुन्नत की रिवायत के लिए, शरीयत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, दीन की बातों को उम्मत तक पहुंचाने के लिए मुंतखब किया था रब्बुल इज़्ज़ति वल जलाल ने। ये खाली अकीदत की बात नहीं है, बल्कि अल्लाह के पैगंबर का फरमान, इन्नल्लाह इख्तारनी, अल्लाह ने मेरा इंतखाब किया, वख्तार अली असहाबी, और मेरे लिए मेरे सहाबा का इंतखाब किया, वजअला मिनहुम असहारी व अंसारी, और असहाब में से बहुत सो सहाबा को हमारा रिश्तेदार बनाया, हमारा अंसार और मुआविन बनाया। रब्बुल इज़्ज़ति वल जलाल ने इनका इंतखाब ही इसलिए किया था ताकि नबी करीम अलैहिस्सलाम की तालीमात उम्मत तक पहुंचे। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ते थे, नमाज सिखाते थे, नमाज की तालीम देते थे,
मगर वो कौन खुश नसीब है जिसने हुजूर पाक अलैहिस्सलाम के पीछे नमाज पढ़ी, आपको रुकू करते हुए देखा, आपको सजदा करते हुए देखा, आपको कानों तक हाथ उठाते हुए देखा, आपको हाथ बांधते हुए देखा, आपकी तिलावत को सुना। हुजूर पाक अलैहिस्सलाम किस तरह मुस्कुराते थे, किस तरह चलते थे, किस तरह आपका चेहरा अनवर था, किस तरह आपकी मुस्कुराहट थी। अल्लाहु अकबर, इस कदर एहतमाम किया है सहाबा ने पूरी दुनिया की तारीख में किसी रहनुमा, किसी रहबर, किसी हादी के मानने वालों ने अपने हादी और रहनुमा की इतनी हिदायत को तफसीलात के साथ जमा नहीं किया जिस तरह सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहि मजमईन ने जमा किया। बेशक हत्ता कि हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की 63 साल की जिंदगी, 63 साल की पाकीज़ा उम्र, और आपके सरे मुबारक में और आपकी मुबारक दाढ़ी में कितने बाल सफेद हुए थे सहाबा ने यह भी बताया, सहाबे किराम ने यह भी बताया। और क्यों हुए सफेद, क्या सबब था यह भी पूछा। किसने पूछा? हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अर्ज कर रहे हैं, मा हाज़ा शीब या रसूल अल्लाह, मेरे आका ये बुढ़ापा कैसा, इतनी जल्दी। हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने क्या इरशाद फरमाया, शय्यबतनी हूद वल वाकिया वल मुरसलात इज़ शम्स कुव्विरत, मुझे इन सूरतों ने बूढ़ा बना दिया, इन सूरतों में उन कौमों का तस्किरा है जिन्होंने अपने नबियों की बात नहीं मानी, नबी की सीरत पर अमल नहीं किया, नबी के कहना नहीं माना। नतीजा यह है अल्लाह का अजाब आया, अल्लाह का कहर आया, उनको बर्बाद और तबाह कर दिया गया। फिक्र है किसकी, अपनी उम्मत की, हमारी और आपकी। अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम पर कमजोरी के आसार, बुढ़ापे के आसार, और ये बुढ़ापा ये कमजोरी क्यों है, हमारी वजह से। लिहाजा हमें भी अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर्द होना चाहिए जिस वजह से बुढ़ापा तारी हुआ। आपकी इताअत, आपकी सुन्नतों का इल्म, आपके अहकामात की पैरवी हर मुसलमान को अपना वजीफा बनाना चाहिए। सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन ने एक एक चीज उम्मत के सामने पेश कर दी। एक किताब है शमाइल तिर्मिजी, आप उसको पढ़ें, उसमें आपको नजर आएगा अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम मुस्कुराते कैसे थे, आपके मुबारक नाखून कैसे थे, आपकी मुबारक पलकें कैसी थी, आपकी आंखों की साख्त कैसी थी, आपकी रफ्तार कैसी थी, आपकी गुफ्तार कैसी थी, आपका लिबास कैसा था। आपको पता है उम्मत को हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की इत्तिबा में एक एक चीज की नकल करने में सवाब भी है और दुनिया का भी फायदा है। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, मा राईतु अहदन असरा मिशयतन मिन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने हुजूर पाक अलैहिस्सलाम से ज्यादा तेज रफ्तारी से चलने वाला नहीं देखा। इतनी तेज चलते थे आप, कान लहू, ऐसा लगता था जमीन लिपटती चली आ रही। आज पूरी दुनिया शुगर के मर्ज में की जद में है, लपेट में है। शुगर के डॉक्टर का माहिर, शुगर की मर्ज का माहिर डॉक्टर कह रहा है, मौलाना इस मर्ज का इलाज, मर्ज बाद में पैदा हुआ, इसका इलाज 1400 साल पहले बताया गया है, और वो कुछ नहीं है, वो रफ्तार नबूवत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ्तार की नकल करना। सुभान अल्लाह, दौड़ना नहीं है, भागना नहीं है,
दवाओं के साथ साथ उस तरह चलिए जिस तरह चलते थे हमारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सहाबा कहते हैं आपकी मामूल की रफ्तार होती थी और हमें आपको साथ पकड़ने के लिए अपने आप को मशक्कत में मुब्तला करना पड़ता था। चेहरे अनवर कैसा था, लिबास कैसा था, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम के घर पे आने का अंदाज कैसा था, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम के घर वालों से मामला कैसा था, एक एक चीज सहाबा ने बयान की है। इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाह अलैह ने उसका तर्जमा लिखा और कहा जिस घर में ये किताब हो उसे समझना चाहिए हमारे घर पे हमारे पैगंबर मौजूद, आंखों से देख रहा है, एक एक चीज नजर आ रही है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सरापा, सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन का ये सदका है, ये फैज है, ये बरकत है। क्या कहा था हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने, फलयुबल्लिगु शाहिदुल गायब, 1,24,000 सहाबा और हुजूर पाक अलैहिस्सलाम कयामत तक के पैगंबर, आपकी तालीमात पूरी उम्मत के लिए हिदायत का जरिया और पूरी उम्मत के लिए नमूना है। सहाबे किराम से फरमाया ये अमानत है, अमानत जो मौजूद नहीं है उन तक इसको पहुंचा देना, जो मुसलमान हैं, जो मुसलमान होंगे सब कहीं पहुंचा देना। सहाबा ने क्या किया, अपनी तमन्नाओं को खून कर दिया और अमल किया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर, मदीने तय्यबा जाइए। किसका मदीने जाने का जी नहीं चाहता, अल्लाहु अकबर। किसी ने पूछे मदीने जाने का जी चाहता है, वो क्या कहेगा, लग चला था दिल कफस में फिर परीशा कर दिया, हम सफीरो तुमने फिर जिक्र गुलिस्ता कर दिया, फिर मदीने की याद दिला दी। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह, दिखा दे या इलाही वो मदीना कैसी बस्ती है जहां दिन रात ऐ मौला तेरी रहमत बरसती है, वो मदीना जहां जीना सआदत, जहां मरना सआदत, जहां की हवाओं में शिफा है, जहां के जर्रात में शिफा है। अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम का मुकद्दस शेर, मदीने से मोहब्बत जितना ईमान होता उतनी मोहब्बत होती है। और यह भी हकीकत है, खुदा पाक की कसम अंबिया के बाद सबसे कामिल अगर ईमान किसी का था तो सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन का था। अल्लाह कुरान में फरमाता है वल्लज़ीन आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, जो ईमान वाले हैं वो अल्लाह से उसके रसूल से कामिल पक्की मजबूत मोहब्बत रखते हैं। उलाइका हुमुल मुमिनून हक्का, ये मोमिने कामिल हैं। उलाइका लज़ीन कतब फी कुलूबिहुमुल ईमान, ये ऐसे लोग हैं जिनके दिल में अल्लाह ने ईमान को लिख दिया। मेरे भाइयों खालिक ने लिखा है, पूरी मखलूक उसको खुरच नहीं सकती, उसको मिटा नहीं सकती। सहाबे किराम का ईमान इतना जबर, मदीने से कैसी मोहब्बत होगी। मगर मदीने तय्यबा में जन्नतुल बकी में 10,000 सहाबा की कब्रें हैं, बाकी सब कहां हैं? क्या मदीने में रहने का उनका जी नहीं चाहता था? जी तो चाहता था, मगर फरमान था मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जी चाहे के करने का नाम मोहब्बत नहीं है बल्कि मोहब्बत नाम है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर चलने की और इत्तिबा करने की। अल्लाह के मदीने में रहना अच्छी चीज है, मगर अल्लाह के पैगंबर के हुक्म पर अमल करना उससे ज्यादा बड़ी चीज, उससे ज्यादा बड़ी चीज। इश्क तस्लीमो रजा के मां सिवा कुछ भी नहीं, वो वफा से खुश ना हो तो फिर वफा कुछ भी नहीं। सहाबे किराम सारी दुनिया में फैले, आज जो दीन है, शरीयत है, सुन्नत है, अजान है, नमाज है, कुरान है, तिलावत है, मरकज हैं, मदारिस हैं, मसाजिद हैं, जहां कहीं दीन की फिजाएं हैं, ये सदका और फैज और बरकत है हजरत सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन की। सुन्नत के, शरीयत के नाकिल सहाबा हैं, कुरान के, सुन्नत के रावी सहाबा हैं। सिर्फ रावी और नाकिल नहीं है बल्कि कुरान और सुन्नत और शरीयत के मुहाफिज सहाबा है, बेशक तहफ्फुज़ करने वाले सहाबा। सहाबे किराम ने खाली नकल नहीं किया बल्कि हिफाजत भी की है अल्लाह के पैगंबर की सुन्नतों की, शरीयत की। सबसे बड़े आलिम कौन, क्या कहा, बिदतों का जहूर हो
फितने जाहिर हो, आलिम की जिम्मेदारी है। इस उम्मत में नबी के बाद सबसे बड़े आलिम इमाम सहाबा हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं। उन्होंने बताया, जब कभी शरीयत में तब्दीली की बात आए, जब कभी शरीयत पर हमला किया जाए, जब कभी शरीयत में तरमीम की आवाज उठे, तो तुम्हें क्या करना है? वो करना है जो सैयदना हजरत सिद्दीक अकबर ने किया था। क्या फरमाया? वल्लाहि लौ मनऊनी इकालन औ इनाकन कानू युद्दूनहु इला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लकातलतुहुम अला मनही। अल्लाह के पैगंबर के जमाने के फौरन बाद कुछ लोगों ने कहा, नमाज पढ़ेंगे, रोज़ा रखेंगे, हज करेंगे, मगर ज़कात नहीं देंगे। सबसे पहले मुस्लिम परसरल्ला में तब्दीली की आवाज़ अबू बकर सिद्दीक के ज़माने में उठी। हज़रत सिद्दीक अकबर ने उसका तहफ़्फ़ुज़ कैसे किया? क्या फरमाया? अयुनक़सुद्दीन व अना हय्युन, अयुनक़सुद्दीन व अना हय्युन, क्या मैं जिंदा रहूं और शरीयत में तब्दीली हो जाए, तरमीम हो जाए, तगैर हो जाए? नहीं हो सकता। अगर मदीने में कोई न रहे और मदीने में कुत्ते मेरी टांगों को पकड़कर खींचे, मगर उसके बावजूद मैं लश्कर उसामा को रवाना करके रहूंगा और मैं मानईन ज़कात से जिहाद करके रहूंगा, लाओ मेरी ऊंटनी, मैं अकेले जाऊंगा। यह सिद्दीक अकबर की अजीमत है, यह सिद्दीक अकबर का एहतमाम है, यह सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला का उम्मत को तालीम है, यह सिखाया हुआ सबक है। मेरे भाइयों, हर सहाबी ने सुन्नत का तहफ्फुज किया है। कैसे? हरम शरीफ है, अल्लाह हम सबको पहुंचाए, खाने काबा अल्लाह का घर। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु खड़े हुए हैं, एक साहब आए और आने के बाद हजरे अस्वद को चूमा। रुकने यमानी चार कोने हैं, एक रुकने इराकी, एक रुकने शामी, एक रुकने यमानी, एक हजरे अस्वद। हजरे अस्वद को चूमा, रुकने यमानी में हाथ लगा दिया, रुकने इराकी को चूमने लगे, चारों कोने चूम रहे हैं। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला फौरन टो, ये क्या कर रहे हो आप? अल्लाह का घर है, खाने काबा है, इसका जर्रा जर्रा एहतराम के लायक है, इसका एक एक जर्रा चूमने के लायक। का जज्बात अपनी जगह पर, मोहब्बत अपनी जगह पर, मगर तुम्हें नहीं मालूम है, लकद काना लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम की जात में बेहतरीन नमूना मौजूद है। अगर चारों कोनों को चूमना इबादत होता तो सैयदुल आबिदीन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चूमा होता। जब आपने नहीं चूमा, मत चूमो। किसी ने घटा दिया तो खफा हो गए, किसी ने बढ़ा दिया तो बिगड़ गए। ये सुन्नत का तहफ्फुज किया है हजरत सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहि मजमईन ने। एक दूसरे साहब आए और कहां बैठे हुए एक दूसरे सहाबी के सामने, और उनको आई छींक, और छींकने पर क्या मसला है? मुसलमानों, अल्लाह के नबी ने तो ऐसी शरीयत अता फरमाई है और ऐसा दीन अता फरमाया है कि मुसलमान छुप ही नहीं सकता, प्लेन में, ट्रेन में, किसी में, मजमे में। छींक आई तो क्या कहे? अल्हम्दुलिल्लाह। और जो सुने उस पर वाजिब है, लाजिम है, जैसे वित्र की नमाज वाजिब, ईद की नमाज वाजिब, बकरीद की नमाज वाजिब, इसी तरीके से वाजिब है, वो जवाब में कहे यरहमुकल्ला। छींकने पे अल्हम्दुलिल्लाह, जवाब देने पे यरहमुकल्ला। अल्लाह के पैगंबर ने सिर्फ तालीम नहीं दिए, अमल करके भी दिखाया है। अल्लाह के नबी की नूरानी महफिल है, सिद्दीक हैं, फारूक हैं, उस्मानो अली हैं, तारों से सजी बज़्म में नबी देख रहे हैं। उस मुबारक महफिल में एक सहाबी को छींक आई तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह, आपने फरमाया यरहमुकल्ला। फिर छींक आई, अल्हम्दुलिल्लाह यरहमुकल्ला। फिर छींक आ गई, अल्हम्दुलिल्लाह यरहमुकल्ला फरमाया।
फिर छींक आ गई। आपने फरमा दाहु फाइन नहु मजकूम, मियाँ छोड़ो इनको तो जुकाम हो गया। तीन मरतबा कम से कम छींक आई, अल्हम्दुलिल्लाह यरहमुकल्लाह कहे। आपने कहा यरहमुकल्लाह, अल्लाह तुम्हारे हाल पर रहम फरमाए। एक दूसरे सहाबी को पता नहीं था छींकने के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह कहा जाता है, उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहा, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने यरहमुकल्लाह भी नहीं कहा। शिकायत उनको हुई, क्यों? अल्लाह के पैगंबर ने उनको दुआ दी, हमें दुआ नहीं दी। ये दुआ किसकी है? मुसलमानों, बड़े पीर साहब अगर दुआ दे दे तो कबूल, जुनैद बगदादी अगर दुआ दे दे तो कबूल। ये दुआ किसकी है? इमामुल अंबिया, सैयदुर रसूल, फखरे कायनात, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है। हमें इसकी अहमियत नहीं मालूम है। कदर गौहर शाह दानत या बदानत जौहरी, शौक गौहर की कदर तो बादशाह जानता है, ये जौहरी जा सहाबा से पूछो इसकी अहमियत। अल्लाह के नबी दुआ दे रहे, और मिल जाए, और मिल जाए, क्या फरमाया? हजरत साद इब्न उबादा, उनके दरवाजे पे हुजूर पाक अलैहि सलाम तशरीफ ले गए, अंदर नहीं दाखिल हुए। क्यों? या अय्युहल्लज़ीन आमनु ला तदखुलू बुयूतन गैर बुयूतिकुम हत्ता तस्तानिसू व तुसल्लिमू अला अहलिहा। ऐ ईमान वालो, किसी के घर में अपने घर के अलावा, किसका घर? मौलाना साहब का, अब्दुल्ला का, अब्दुल रहमान का, किसी का घर, मुसलमान कहो, गैर मुस्लिम कहो, यहूदी कहो, ईसाई कहो, मजूसी कहो, किसी के घर में बगैर इजाजत के मत जाओ। मुसलमान है, सलाम कर लो। आपने कुरान पर अमल करके दिखाया, यही तो सीरत है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अपने आशिक के दरवाजे पे खड़े हुए हैं और कहा अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उन्होंने सुना सलाम, सलाम का मतलब अल्लाह सलामत रखे, अल्लाह रहमतें नाजिल फरमाए, अल्लाह बरकतें नाजिल फरमाए, नबी की दुआ मिल रही है। चुपके से जवाब दिया। थोड़ी देर के बाद आपने फिर सलाम किया, फिर चुपके से जवाब दिया। अगर जोर से जवाब दे देंगे ये दुआओं का सिलसिला खत्म हो जाएगा। फिर तीसरी मर्तबा हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने सलाम किया और उसके बाद उल्टे पैरों वापस। फिर क्या हुआ? हजरत साद इब्ने उबादा नंगे पैर दरवाजा खोल करके दौड़ते हुए आए। तीनों मर्तबा आका मैंने सलाम सुना और चुपके से जवाब दिया। जी चाहता था कि आपकी दुआओं का सिलसिला जाता रहे। दिल जल वगाह बरके तजल्ली बनाए हम, तशरीफ लाए आप तो पलके बिछाए हम। अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम के सहाबा नबी की दुआ को चाहते थे, जो सहाबा चाहते थे अल्लाह भी वही चाहता था। अल्लाह ने पैगंबर से सिफारिश की वसल्ली अलैहिम इन्ना सलातका सकनुल लहुम। ऐ पैगंबर, आप सहाबा को दुआ दिया कीजिए, इसलिए कि आप अगर इनके लिए दुआ दे देंगे इनका दिल बड़ा हो जाएगा। अल्लाह अकबर, सहाबा की वकालत रब्बुल इज्जति वल जलाल कर रहा है, इससे सहाबा की अजमत और उनका मकाम मालूम होता है। तो हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह तआला के सामने एक साहब को छींक आई, उनका अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह भी कहा और दुरूद व सलाम भी पढ़ा। दुरूद व सलाम कितनी बड़ी इबादत बताओ मुसलमानों, कितनी बड़ी इबादत। अल्लाह ने तमाम चीजों का हुक्म दिया है, नमाज का हुक्म दिया, रोजे का हुक्म दिया, रकात का हुक्म दिया, हज का हुक्म दिया, मगर दुरूद व सलाम का जब हुक्म दिया तो अंदाज निराला है। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अला नबी या अय्युहल्लज़ीन आमनु सल्लू अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। दुरूद शरीफ बहुत बड़ी इबादत है। मन सल्ला अलैय वाहिदतन सल्लल्लाहु अलैहि अशरा, जो एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ेगा तो अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाजिल करे। और यह दुरूद शरीफ अल्लाह के नबी के रोजे पर पहुंचता है। मुसलमानों, अगर कहीं से कोई पढ़ता है, अल्लाह ने फरिश्तों की ड्यूटी लगाई, हम गुनहगार ईमान वाले,
जब दुरूद शरीफ पढ़ते हैं तो इतना एहतमाम होता है, मासूम पाकीदा फरिश्तों की ड्यूटी है, ये दुरूद लेकर के नबी के रौजे पर जाओ और जाकर के पहुंचाओ। फरिश्ता पहुंचता है, आका आपके फुला उम्मती ने जिसका नाम ये है, जिसके वालिद का नाम ये है, उसने दुरूद शरीफ का नजराना पेश किया है। हमारे आका कब्र पाक में हयात हैं, जिंदा हैं, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम सलाम सुनते हैं, दुरूद शरीफ सुनते हैं, जो वहां जाकर के पढ़ता है उबराहे रात सुनते हैं, जवाब भी देते हैं। क्या जवाब देते हैं? यह हदिया आपने भेजा है, नबी की सुन्नत क्या है? हदिया रख लेना। नहीं, नबी की सुन्नत क्या है? हदिये का जवाब हदिये से देना, तोहफे का जवाब तोहफे से देना। ये हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की ऐसी सुन्नत है जो आज छूट रही है। मेरे भाइयों, अगर इस पर अमल कर लिया जाए तो घर के घर सुधर जाए। क्या है? अगर किसी ने कुछ सुलूक किया तो कहा उसका बदला जरूर देना। पूरी तारीख के पूरी सीरत का मुताला कीजिए, कोई एक वाकया ऐसा नहीं मिलेगा कि हुजूर पाक अलैहिस्सलाम को किसी ने कुछ दिया हो और आपने बदला न दिया हो, किसी ने सुलूक किया हो आपने बदला न दिया हो। पूरी सीरत के वाकये में पूरी सीरत पड़ गई, कहीं ये चीज नहीं मिलेगी। हाँ, अलबत्ता एक जगह मिलेगा। क्या? हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिसने मेरे साथ सुलूक किया मैंने उसका बदला दे दिया, जिसने मेरे साथ सुलूक किया मैंने सबका बदला दे दिया। सिर्फ एक शख्सियत ऐसी है मेरी उम्मत में जिसके एहसान का और सुलूक का बदला मैं नहीं दे सका। आप जानते हैं वो कौन है? हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला। सलाम इबादत, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की ये सीरत है, सुन्नत। एक मरतबा एक सहाबी थे, उनका नाम था जाहिर। वो आते थे, देहात के रहने वाले थे, तो देहात से कुछ साग सब्जियां ले आते। हुजूर पाक अलैहिस्सलाम मदीने शहर की चीजें उनको दिया करते थे और फरमाते थे, जाहिर मेरा देहात है और मैं इनका शहर हूं। यह अल्लाह के पैगंबर की सुन्नत है। अगर आपकी खिदमत किसी ने की है, अगर वुजू भी आपको कराया है, तो हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने उसका सिला दिया है। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रईसुल मुफस्सिरीन तर्जमानुल कुरान कैसे बन गए? लोटे में पानी रख दिया था वुजू के लिए और मिसवाक रख दी थी। किसने रखा है यह पानी और किसने रखी है यह मिसवाक? हजरत मैमूना रजी अल्लाह अन्हा उम्मुल मोमिनीन है, वो खाला है हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हा की। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने रखा। आपने फरमाया, अल्लाहुम्मा फक्किहू फिद्दीन, अल्लाहुम्मा अल्लिमहू तावील। ऐ अल्लाह, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास को कुरान का आलिम बना दे, दीन की समझ अता फरमा। हुजूर पाक अलैहिस्सलाम ने अपने गुलाम को, अपने चचाजाद भाई को, अपने खादिम को भी खिदमत का सिला अता फरमाया, दुआ की शक्ल में अता फरमाया है। मेरे भाइयों, आज इस पर अमल न होने का नतीजा क्या है कि घर घर के अंदर बर्बादी और तबाही। बीवी खिदमत कर रही है मगर शौहर कभी नहीं कहता आपने खाना बहुत उम्दा पकाया। अगर कह दे तो दिल और बढ़ जाए। शौहर हर शौक पूरा कर रहा है मगर बीवी ये नहीं कह रही है, अल्लाह करे आप जैसा शौहर सबको मिले। ये अगर कह दे तो और ज्यादा मोहब्बत पैदा हो। माँ बाप का ख्याल औलाद कर रही है मगर माँ बाप दुआएं भी नहीं देते और लोगों से ये नहीं कहते हमारा बेटा मेरा बहुत ख्याल कर रहा है। अगर वो ये कह दे जितना ख्याल कर रहा है उससे ज्यादा ख्याल होने लगे, हर घर मोहब्बत का नमूना बन जाए। हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा डॉक्टर अब्दुल हय रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक मरतबा एक शख्स ने मेरी दावत और मैंने खाना जो खाया और पहला लुकमा उठाया और मैंने कहा खाना खाने के बाद, भाई खाना बड़ा लजीज, पीछे पर्दे के पीछे से रोने की आवाज, सिसकियों की आवाज, माहौल बदल गया। सफर के बीच ये कैसा बदल गया मौसम कि फिर किसी ने किसी की तरफ नहीं देखा। पूछा क्या बात? तो कह रही है पर्दे के पीछे से, हजरत ये मेरे शौहर है, 40 साल हो गए इनके साथ रहते हुए, अच्छे से अच्छा खिलाया, बेहतरीन से बेहतरीन हमने इनको चीजें बना बना करके दी हैं, मगर कान तरस गए इनकी जबान से, आज तक ये कलमा नहीं निकला, आज तुमने बहुत उम्दा खाना बनाया। मेरे भाइयों, ये जुल्म है, ये ज्यादती है,
खैरुकुम खैरुकुम लियाहली वाना खैरुकुम लियाहली, तुम में का बेहतरीन शख्स वो है जिसको महल्ले वाले तारीफ करें, दोस्त और अहबाब तारीफ करें, नहीं उसके घर वाले, उसके बच्चे, उसकी बीवी उसकी तारीफ करें, शौहर बीवी की तारीफ तो होती है मगर कब होती है? मरने के बाद, नेमत छिन जाने के बाद। मरहूम ऐसे थे, मरहूमा में ऐसी खूबी थी, मरहूम ऐसे थे उनमें ये खूबी और ये खूबी और ये खूबी। मेरी खैरियत भी पूछी किसी और की जबानी, ये इनायते गजब की ये बला की मेहरबानी, मेरी खैरियत भी पूछी किसी और की जबानी। अगर वक्त के ऊपर अगर तारीफ करते तो क्या होता, एक कतरा भी बहुत है अब्र खुश अंजाम का, जल गई अगर खेती तो अगर बरसा तो फिर किस काम। मेरे भाइयों मैं अर्ज ये कर रहा था तो अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह, मगर अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अनु क्या है, हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रजी अल्लाह अनु सुन्नत के नाकिल भी हैं, सुन्नत के मुहाफिज भी हैं, जितने घटाया तो खफा हो गए, जितने बढ़ाया तो बिगड़ गए। क्या कहा, दुरूद और सलाम तो मैं भी पढ़ता हूँ मगर आपको पता है छींक जब आए तो मेरे आका अलैहिस्सलाम ने सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह कहना सिखाया है। अगर इसके बाद सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह पढ़ोगे तो मुखालिफत करने वाले हो जाओगे जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। बात यहीं पर ख़त्म नहीं होती। सैयदना फारूक आजम अतालीक उम्मत अब करिए इस्लाम, हजरत फारूक आजम है, देखा कुछ लोग हैं एहराम बांधे हुए हैं, कहां जा रहे हैं आप लोग? कहने लगे हम बैतुल मुकद्दस जा रहे हैं, मस्जिद अक्सा जहां तमाम पैगंबरों की मेराज की रात में इमामत फरमाई है जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मस्जिद अक्सा जा रहे। फारूक आजम ने दुर्रा उठाया, ये एहराम मस्जिद अक्सा के लिए तुम्हें नहीं मालूम है हमारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहराम सिर्फ खाने काबा की जियारत के लिए उम्रा करते वक्त और इसी तरीके से हज के लिए आपने पहना है। मुखालिफत मत करो, किसी ने सुन्नत में घटाया तो खफा हो गए, किसी ने बढ़ाया तो खफा हो गए, हरम शरीफ है। और एक साहब आए और वो तलबिया पढ़ रहे हैं, तलबिया क्या है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लक लब्बैक, हर हाजी जाके पढ़ता है। उस पढ़ने वाले ने कहा अल्लाह का घर है, मस्ती में शौक में कहा लब्बैक ज़ल मआरिज, लब्बैक ज़ल मआरिज, ऐ सीढ़ियों वाले, ऐ आसमानों के पैदा करने वाले मालिक, मैं तेरे दरबार में हाजिर हो गया। साद इब्ने मालिक खड़े हुए थे, कहा ये क्या किया आपने, माना गलत नहीं है, मफहूम खराब नहीं है, मगर फौरन लुकमा दिया, क्यों, ये सुन्नत के खिलाफ है। हमारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लब्बैक कहा है। मियां एक कलमा अगर किसी ने बढ़ा दिया, सहाबा खफा हो गए। सोचिए अंदाजा लगाइए, अगर सिर्फ आठ रकात पर अगर 12 रकात बढ़ा दी जाए तो सारे सहाबे किराम खामोश रहेंगे और कोई नहीं बोलेगा। सोचो तो जरा सही, अगर कोई गलत बात यहां कोई आलिम कहे और सारा मजमा खामोश रहे, ये हो नहीं सकता, कहा जाएगा इन लोगों में दीनी गैरत खत्म हो गई। मेरे भाइयों मस्जिद नबवी में फारूक आजम के जमाने में और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबे किराम 20 रकात तरावी पढ़ रहे हैं और कोई एक नकीर करने वाला नहीं है, इसका मतलब क्या हुआ, ये बिदात जारी हो रही है और सब खामोश। उस शख्स ने सहाबे किराम को दीन के एतबार से बेगैरत कहा है, सहाबा को दीन के एतबार से जो बेगैरत कहे उससे बड़ा बेगैरत कोई नहीं हो सकता। अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं ये बात साबित है, हजरत उबई इब्ने काब रजी अल्लाह तआला ने मस्जिद नबवी में रमजान के महीने में 20 रकात तरावी की नमाज पढ़ाते थे और यूतरु भी सलासिन वित्र की 3 रकात पढ़ाते थे और फरमाते थे, फरमाते उलमा ने कहा ये सुन्नत है, लियन्नहु अकामहु बैनल मुहाजिरीन वल अंसार, इसलिए कि उन्होंने ये अमल मुहाजिर सहाबा अंसार सहाबा की मौजूदगी के अंदर कायम किया था। और कोई सहाबी नकीर ने वलम युनकिरहु मुनकिरुन, किसी ने नकीर नहीं की। अल्लाह अकबर, सहाबे किराम से बड़ा दीन का मुहाफिज
हाफिज, सुन्नत का मुहाफिज कौन हो सकता है? और उन्हीं पर ये एतराज कि साहब उन्होंने बिदअत जारी की। आपको पता है अल्लाह ताला ने कुरान में क्या कहा? कुरान में अल्लाह ने जमानत ली और क्या कहा? अल्लज़ीना इमक्कन्नाहुम फिल अर्ध अकामुस सलाता वातउज़ ज़कता वामरू बिल मारूफ वनहौ अनिल मुनकर। अल्लाह अपनी दायमी अबदी किताब के अंदर जमानत ले रहा है। ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा, अभी खिलाफत नहीं मिली है, अभी इख्तदार नहीं मिला है, पहले से पेशेन गोई अल्लाह कर रहा है, अल्लाह आलिमुल गैबी व शहादा है। ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शागिर्द ऐसे हैं, जब इनको हम जमीन में इख्तदार देंगे, खिलाफत देंगे, तो ये क्या करेंगे? ये नमाज कायम करेंगे, ज़कात अदा करेंगे, ये मारूफ का हुक्म देंगे। पूछिए उलमा से, सुन्नत मारूफ है या नहीं है? आप बताइए, ये मुनकरात से रोकेंगे। शिर्क के बाद सबसे बड़ी चीज मुनकर बिदात है या नहीं है? अल्लाह फरमाता है ये मुनकरात को रोकेंगे, ये मारूफ का हुक्म देंगे। आज वही मुसलमान कुरान भी पढ़ रहा है, नबी करीम अलैहिस्सलाम की अहादीस भी पढ़ रहा है और सहाबे किराम के बारे में ये तसव्वुर रखना, आप सोचिए तो जरा सही बात कहां तक पहुंच रही है। मैं अर्ज ये कर रहा था सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन सुन्नत के मुहाफिज भी हैं, सहाबे किराम कुरान और सुन्नत के नाकिल और रावी भी हैं, और सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन सबसे ज्यादा हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की सुन्नतों पर अमल करने वाले हैं। एक एक चीज पर नकीर करना, किसी ने घटा दिया तो खफा हो गए, बढ़ा दिया तो बरस पड़े। हजरत उस्मान इब्ने हनीफ एक सहाबी हैं, एक साहब आए और कहने, हजरत खतने की दावत है, खतने की दावत है, हमारे वहां होती है खतने की दावत मुसलमानों के वहां। फरमाने लगे, अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में तो यह दावत होती नहीं थी, शेखैन के जमाने में दावत होती नहीं, ये कैसी दावत, मैं नहीं जाऊंगा। ये हैं हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की एक एक सुन्नत पर जान देने वाले, नकल करने वाले, अमल करने वाले। उनसे ज्यादा बिदआत से नफरत करने वाला इस आसमान के नीचे, इस सरजमीन पर कोई पैदा नहीं हो। सैयदना अली मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु है और ईद का दिन है, मिंबर पर बैठे हुए भरी ईदगाह में एक साहब आए और आने के बाद उन्होंने नियत बांधना चाही। जाहिर है वो दौर कैसा था, ऐसा तो नहीं है कि फजर न पढ़ी हो तो आके ईदगाह में फजर पढ़ ले, वक्त है लाओ नफली पढ़ ले। खलीफा राशिद सैयदना अली मुर्तजा रजी अल्लाह ने फौरन मना किया और मना करने के बाद जब मना किया तो वो साहब कहने लगे, आप नमाज पढ़ने से मना कर रहे हैं, अस्सलातु इमादुद्दीन, नमाज दीन का सुतून, जुइलत कुर्रतु आइनी फिस्सलात, मेरी आंखों की ठंडक नमाज में है, आप नमाज से मना कर रहे हैं कि अगर मैं नमाज पढ़ूं तो मुझे अल्लाह जहन्नम में ले जाएगा? कैसा सवाल, क्या जवाब दिया हजरत अली रजी अल्लाह ने? मियां नमाज पढ़ने की वजह से नहीं, अल्लाह के महबूब पैगंबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालिफत की वजह से अल्लाह जहन्नम में दाखिल करेगा। क्यों? ईद के दिन ईदगाह में ईद की नमाज से पहले अगर नफिल पढ़ना इबादत होता तो सबसे बड़े इबादत गुजार सैयदुल आबिदीन मदनी आका ताजदार मदीना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, आपने पढ़ी होती। जब आपने नहीं पढ़ी तो है तो नमाज मगर नबी के तरीके के खिलाफ, है तो सलात व सलाम मगर नबी के तरीके के खिलाफ, है तो खाने काबा को चूमना मगर नबी के तरीके के खिलाफ। इसलिए सहाबे किराम ने सुन्नत को नकल ही नहीं किया है, वो कुरान और सुन्नत के रावी भी हैं, वो कुरान और सुन्नत पर आमिल भी हैं, वो कुरान और सुन्नत के मुहाफिज भी हैं। सैयदना हजरत फारूक आजम उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला के कानों में आवाज आई, मक्के में हैं,
मौज़िन ने अजान कही और अजान कहने के बाद फिर जब जमात करीब हुआ, जमात का वक्त आ गया, अस्सलात अस्सलात या मुसल्लीन, फारूक आजम के सामने बिदअत रवाज पा जाए, खिलाफ शरीयत कोई काम हो जाए, अल्लाह अकबर। हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह ने उठाया दुर्रा और फरमाया अलै सफी अजान का मा यकफीना, क्या तेरी अजान हमारे लिए काफी नहीं है? अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में सिर्फ अजान होती थी, लिहाजा अजान कहो, इसके अलावा कोई कलमा जायद मत कहो। ये है सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन। ये दीन जो हम तक पहुंचा है और ईमान जो हम तक पहुंचा है और कुरान जो हम तक पहुंचा है और शरीयत जो हम तक पहुंची है और दीन की नबी की तालीमात जो हम तक पहुंची है, हकीकत में उसके साकी सहाबा हैं, उसके नाकिल सहाबा हैं, उसके मुहाफिज सहाबा हैं और उस पर अमल करने वाले सहाबा हैं। अगर सहाबे किराम पर एतमाद ना रहे तो दीन की कोई चीज मोतबर नहीं रहेगी। दुश्मनान इस्लाम सहाबा के दुश्मन नहीं हैं, कल भी नहीं थे और आज भी नहीं। सहाबा से दुश्मनी कल भी नहीं थी और आज भी नहीं। सहाबा सुन्नतों के मुहाफिज हैं, सहाबा शरीयत के मुहाफिज हैं, सहाबा तालीमात नबूवत के मुहाफिज हैं, ये पहरेदार हैं। असल टारगेट तो शरीयत है, लिहाजा शरीयत को मजरूह करने के लिए पहरेदार को सामने से हटाना पड़ेगा। इसलिए हर बातिल तबका, हर गुमराह तबका सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की कुद्दूसियत पर, अदालत पर, सकाहत पर उंगली उठाता है, किरदार कुशी करने की कोशिश करता है। अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नूरे नबूवत से पहले ही देख लिया था और उम्मत को बाखबर कर दिया था। आज तमाम अहले सुन्नत व जमात की मसाजिद में जुमे के खुतबे में खतीब व हदीस सुनाता है, मुसलमानों ये वसीयत है। किसकी? हमारे बाप की वसीयत, अगर नाजायज भी होती है। बेटा वसीयत पर अमल करता है, देखो फुला से लड़ाई है और उनके वहां शादी हो तो ना जाना, कोई मर जाए तो ना जाना, हराम है ऐसी वसीयत, फिर भी आदमी अमल करता है। मुसलमानों जिसके सदके में खाते हैं, पीते हैं, जीते हैं, जिसको जो कुछ मिला अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदके में मिला और जिसको जो कुछ मिलेगा वो आपके सदके में मिलेगा, अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम की वसीयत है। हर जुमे को तमाम अहले सुन्नत व जमात की मसाजिद से सुनाई जाती है। क्या है मुसलमानों वो वसीयत? अल्लाह अल्लाह फी अस्हाबी, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो मेरे सहाबा के बारे में। कुछ कहना नहीं, शान में गुस्ताखी ये तो बहुत बड़ी बात है, बदज़नी भी ना होने पाए। ला तत्तखिज़ूहुम ग़रज़ं मिन बादी, देखो मेरे बाद उनको निशाने मलामत ना बनाने। ये मेरे बाद क्यों कहा? किसी के मुंह में 32 दांत नहीं थे जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने किसी सहाबी की शान में गुस्ताखी करता। एक यहूदी ने एक मर्तबा की थी, हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह ने तशरीफ ले गए तबलीग करने के लिए और फिनहास उस यहूदी का नाम था, तुम्हारी किताब में लिखा हो आखिरी पैगंबर, पहचान लिया, कलमा पढ़ लो। उसने कहा हम खुदा पे ईमान नहीं लाएंगे, जो खुदा फकीर है और हम मालदार हैं, अल्लाह कर्जा हमसे मांग रहा है। सिद्दीक अकबर अरहम उम्मती भी उम्मती अबू बकर, उम्मत में सबसे रहम दिल है, मगर जब अल्लाह की शान में गुस्ताखी यहूदी ने की तो सिद्दीक अकबर ने एक कंटाप मारा। अब वो भागा हुआ हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अदालत में पहुंचा और कहा आपके वो जो रफीक गार हैं अबू बकर, उन्होंने मेरे मुंह पर तमाचा मार दिया। अपनी गलती नहीं बताता आदमी, इतने में वो रफीक नबूवत भी आ गया जिससे बिनाए इश्क मोहब्बत है उस्तवार हजरत सिद्दीक अकबर भी आ गए। अबू बकर सिद्दीक, तुमने आप तमाचा मारा, अय अल्लाह के रसूल इसने अल्लाह की शान में गुस्ताखी की, इसने खुदा को फकीर कहा और अपने आप को मालदार कहा। अबू बकर
अदालत है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जहां गैरों को भी यकीन, अपनों को भी यकीन, यहां इंसाफ होगा इंसाफ। यहूदी भी कह रहा था फैसला अल्लाह के नबी की अदालत में लेके चलो। अल्लाह के पैगंबर ने पूछा, अबू बकर ये जो तुम कह रहे हो इसने ये कहा, कोई गवाह है? अरे अल्लाह के रसूल, गवाह तो कोई नहीं। जब मुद्दई गवाह ना पेश कर सके तो मुद्दा अलै से कसम खिलवाई जाती। जो सिद्दीक, जो अल्लाह की शान में गुस्ताखी कर सकता है, जो सिद्दीक अकबर को झूठा कह सकता था, वो झूठी कसम भी खा सकता था। इससे पहले कि वो कसम खाता, सुकून टूटा, सैयदुल मलाइका हजरत जिब्रील आ गए। قسم الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء سنكتب ما قال وقتلهم الانبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق। दुनिया में किसी ने सुना हो ना सुना हो, अर्श बरी से अल्लाह ने सुना, जब ये कह रहे थे अल्लाह फकीर है और हम मालदार हैं, इनके तो ये पुराने पापी हैं, इनकी सारी हरकतें जहां मकतूब हैं, ये गुस्ताखी भी लिखी जा रही है और कयामत के दिन इनको भरपूर सजा मिलेगी। हम कहेंगे ज़ूकू अज़ाब अल हरीक, चखो जलने वाला अज़ाब। मिम्बादी फरमा, मेरे बाद सहाबा को तानो तशनी का निशाना ना बनाना। ये रहबरे हिदायत, इमाम हिदायत, चार इमाम नहीं, अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम की तालीम और तरबियत इतनी कामिल और मुकम्मल थी, आपने अपनी उम्मत को 1,24,000 इमाम हिदायत अता की। जिस किसी की भी इक्तिदा करो कामयाब हो जाओ। और अल्लाह ताला ने अपनी दायमी अबदी किताब में उस पर मोहर लगा दी कि सारे सहाबे किराम जन्नती हैं, अल्लाह इनसे राजी है, और कयामत तक जो इनकी इत्तिबा करता रहेगा, पीछे चलता रहेगा, इनका मुक्तदी बना रहेगा इखलास के साथ, अल्लाह उससे भी राजी हो जाएगा और अल्लाह ने उससे भी जन्नत का वादा फरमाया। मेरे भाइयों, मेरे अजीजों, अल्लाह तबारक व ताला ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम की अजमत बयान की, मदह बयान की, मकाम बयान किया, सहाबे किराम से मोहब्बत करना, उनके मकाम और मर्तबे का तहफ्फुज करना, उनकी अजमत को बयान करना, ये अल्लाह का भी तरीका है, नबी का भी तरीका है, और तमाम ईमान वालों की पहचान है, शियार है। अल्लाह ताला का शुक्र है, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम की एक वसीयत वो थी, एक वसीयत जो मैंने पढ़ी थी, जब फितने जाहिर हो, जब बिदअतों का रवाज हो, तो अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम ये वसीयत आलिमों को की थी, फलयुज़हिरिल आलिमु इल्महु, आलिम अपने इल्म का इजहार करे, फितनों का मुकाबला करे, बिदात को बिदात कहे, सुन्नत को सुन्नत कहे, हलाल को हलाल कहे, हराम को हराम कहे। सहाबे किराम का मकाम, मर्तबा, कुद्दूसियत, अदालत, महबूबियत, तकवा, तहारत, कमाल ईमान, सब कुछ उम्मत के सामने बयान करे, ये हर आलिम की जिम्मेदारी है। फिर आगे आपने क्या कहा, और जो आलिम चुपचाप रहे ऐसे मौके पे, सब कुछ हो रहा है मगर देख रहे हैं, ये खफा हो जाएंगे, वो खफा हो जाएंगे। अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम ने धमकी भी दे दी, वईद भी सुना दी, ये नबी का जानशीन है मगर ये अपने मनसब के साथ खयानत करने वाला है, ये आलिम रब्बानी और आलिम हक्कानी नहीं हो सकता। आपने फरमाया फलयुज़हिरिल आलिमु इल्महु, आलिम को अपने इल्म का इजहार करना चाहिए, और जो न करे फअलैहि लानतुल्लाह वल मलाइका वन्नास अजमईन, उस पर अल्लाह की लानत लानत समझते हैं। ये बद्दुआ है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अल्लाह के नबी की दुआ जिसको लग गई वो आबाद हो गया, और जिसको बद्दुआ लग गई वो बर्बाद हो गया। मेरे भाइयों, इसी हदीस पर अमल करने के लिए ये उलमाए उम्मत इकट्ठा हुए और उन्होंने इस जलसे की बुनियाद रखी है, और इसमें
उलमाए किराम आते हैं और इस फरीदे को अदा करते हैं। अल्लाह तबारक व ताला इन गुजारिशात को कबूल फरमाए, अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल अलहम्दुलिल्लाह नहमदुहू ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين صدر محترم حضرات علماء اکرام बुज़ुर्गान दीन बाइज़्ज़त और काबिल क़द्र सामईन आपके इस प्रोग्राम में इससे पहले भी कई मरतबा हाज़िरी की तौफीक नसीब हुई है। आज ये प्रोग्राम अपने साबिका मामूलात के साथ और रिवायात के साथ यहाँ हो रहा है। अभी आप हज़रत मौलाना मोहम्मद अनवारुल हक साहब की इंतहाई कीमती बातें और मुअस्सिर बयान सुन रहे थे और कल भी आप इंतहाई कीमती और अच्छी अच्छी बातें सुन चुके हैं। इंशाअल्लाह कल फिर ये जलसा होगा और उसमें आप हजरात शरीक होंगे ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में और बहुत आला दर्जे की बयानात आपके सामने आए। मैं तो उम्र के अब ऐसे मरहले में पहुंच रहा हूं कि जहां बयान व्यान से माफ़ी दे दी जाए तो अच्छा है, लेकिन मौलाना मुफ्ती सईदुर रहमान साहब अल्लाह उनको खुश रखे उन्होंने ज़बरदस्ती मुझे लखनऊ से उठवा लिया, यूँ कहना चाहिए, और हाज़िर हुआ इस जलसे में। आने के बाद ये ख़्याल हुआ कि जलसे का जो मौजू है उसी मौजू से मुतालिक बात की जाए। आप जानते हैं कि हमारा ये मुल्क हिंदुस्तान किसी एक ज़ात किसी एक ख़ानदान किसी एक बिरादरी के लिए नहीं है। इस मुल्क में दस्तूर के एतबार से जो लोग बसते हैं वो तमाम के तमाम हिंदुस्तानी हैं, उन सब के लिए यकसा कानून और यकसा तौर तरीक़ा चाहिए। अगर कोई आदमी मुल्क के कानून की धज्जियाँ उखाड़े, मुल्क के कानून को बर्बाद करे, तो ये मुल्क का सबसे बड़ा गद्दार हो। आम तौर पर अगर मुसलमान ये समझे कि हमारा ये मुल्क है, मुसलमान कौम मुसलमान बिरादरी मुसलमान मज़हब
यहाँ रहेगा, कोई दूसरा नहीं रह सकता। ये 16 आने मुसलमानों की गलती। इसी तरह अगर कोई दूसरी कौम, दूसरा दीन धर्म ये समझे कि ये हमारा मुल्क है और किसी का नहीं है, ये उसकी गलती है। और ये गलती ऐसी है कि अगर इस पर कदगन न लगाया गया, इसको न रोका गया, तो याद रखिए हमारी नस्लें रोएंगी और उनको कोई चुप कराने वाला नहीं मिले। अल्लाह ताला जज़ाए खैर दे। हज़रत मौलाना अरशद मदनी, जो जानशीन शेखुल इस्लाम है, राबते आलम के वो अहम रुकन हैं और दारुलूम देवबंद में हदीस पढ़ाते हैं, उन्होंने एक काफिला बनाकर जमीयत की तरफ से पूरे मुल्क में ये ऐलान करना शुरू किया कि ये मुल्क सबका है, सब लोग यहाँ रहें, मुल्क का कानून यही चाहता है। लेकिन अब इसको क्या कीजिए कि अगर खैर होता है तो उसके साथ शर भी होता है। हम लोग चैन से बैठें ये गवारा नहीं। आज जो मुल्क की हालत है, सच बताइए आप, क्या धूलिया में बेखता लोग नहीं पकड़े गए हैं? क्या मालेगांव में लोगों को नहीं सताया गया है? क्या और मकामात पर बेगुनाहों को जेलों में डालकर नहीं सड़ाया गया है? मुफ्ती अब्दुल कयूम साहब से पूछो जा करके गुजरात में, अहमदाबाद में, वो बताएंगे कि 11 साल तक हमारा पित्ता पानी कर दिया और हालत ख़राब कर दी। आज हम अपने घर से निकले हैं और खैरियत के साथ वापस होंगे, कोई जमानत नहीं। हो सकता है रास्ते में हमें कत्ल कर दिया जाए और ये कह दिया जाए कि ये तो विदेश से आया हुआ है और ये दहशतगर्द है, तसादुम में ये मारा गया है, और दो चार नकली तमंचे डाल दिए जाएं सामने। ये आज मुल्क का मिजाज बना हुआ। जेल जहां मुजरिम को, मुलजिम को रखा जाता है, लेकिन उसको कतई तौर पर उस वक्त तक मुजरिम नहीं कह सकते हैं जब तक उसका फैसला अदालत से ना हो जाए। हमारे मुल्क ने क्या किया कि साहब अदालत तो बहुत आगे की चीज़ है, अदालत को कौन मानता है? अदालत का जो फैसला हो, अदालत से पहले ही इनका काम तमाम कर देना चाहिए। चले जाओ भोपाल जा करके देखो, वहाँ जो कैदी हैं उनको निकाला गया। वो कैदी ऐसे नहीं है कि उनको सज़ा हुई हो, अभी कोई सज़ा नहीं हुई है, और उनको बाकायदा पुलिस के कपड़े पहनाए गए कि उन्होंने धोखा दिया। लोगों ने कहा ये जेल से कैसे बाहर निकला? मैंने कई जगह ये बात कही है और तुमसे भी कह रहा हूँ कि ये सारे के सारे लोग वो हैं जिनके पास लकड़ी की चाबियां थी, लकड़ी की चाबियां थी जिससे इन्होंने जेल के ताले खोल लिए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कम सिनी है तो जिदे भी है निराली इनकी, कम सिनी है तो जिदे भी है निराली इनकी। इस पे मचले हैं कि हम दर्द जिगर देखेंगे। ये क्या कह रहे हो, क्या बक रहे हो? कहीं लकड़ी की चाबी से जेल का ताला खुल सकता है? अरे लकड़ी की का पेचकस अगर होगा और उससे पेच खोला जाएगा तो नहीं खुलेगा, चाहे जो लकड़ी हो। मेरे भाई ये मुल्क के हालात। और इससे आगे बढ़ो, एक जमाना था कि हमारे मुल्क में जो आजादी के सूरमा थे, जो आजादी के सूरमा थे, जिन लोगों ने आजादी की लड़ाई लड़ी है, कभी कभी ऐसा भी होता था कि सब एक साथ बंद कर दिए जाए। एक जेल में शेखुल इस्लाम मौलाना हुसैन अहमद मदनी है और उनके रुफका, और उन्हीं के साथ साथ गांधी जी भी हैं, मोतीलाल नेहरू भी हैं। हिंदुस्तान आजाद कराने के लिए ये लड़ाई लड़ रहे हैं, अंग्रेजों को बाहर निकालने के लिए ये आगे बढ़ रहे हैं, लिहाजा इन लोगों को जेल में डाल दो, नैनी जेल में या किसी और जेल में। रमजान का महीना आया और रमजान में ये सारे बुजुर्ग रोजे से हैं और इनके साथी हिंदू रोजे से नहीं है, इसलिए कि हिंदुओं के यहाँ रोजा है ही नहीं।
उनके ऊपर रोजा फर्ज नहीं। लिहाजा हिंदुओं के पास खाना पहुंचा, कहा हम खाना नहीं खाएंगे, क्यों? हम फाका करेंगे हमारे भाई रोजे से। जितने दिनों ये रोजा रखेंगे उतने दिनों हम फाका करेंगे। एक ये भी वक्त है। और आज ये कि मुसलमान होना गोया हर जुर्म का मुजरिम होना है। बैठे बिठाए फिर एक गुलगुला बुलंद हुआ कि साहब तीन तलाकें ये तो एक बेहुदा काम है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आप एक को तलाक को बेहुदा कह दे, दो तलाक को बेहुदा कह दे, ये आपकी मर्जी, लेकिन मेहरबानी फरमा के पाला ना बदलिए। आप अपने पाले में रहिए, हमारे पाले में ना आइए। मुसलमान अगर कहेगा कि रामायण में गलत लिखा है, वेद में गलत लिखा है, गुरु नानक के श्लोक गलत हैं, तो मुसलमान मुजरिम कहलाएगा। इसी तरीके पर तुमको किसने हक दिया है? सुन लो, हिंदुस्तान का जब कानून बन रहा था तो कुछ बोरिया नशीन फकीर लोग मौजूद थे, उन्होंने जाकर के कहा ये देश हमने आजाद कराया है। कहा मुल्क तकसीम हो गया। बेशक मुसलमान कभी जो जिम्मेदार लोग हैं वो तकसीम के हामी नहीं थे। उन्होंने कहा कि साहब ये मुल्क हिंदू स्थान है, हिंदुओं का मुल्क रहेगा। लेकिन मुफ्ती किफायतुल्लाह पढ़े हैं, शेखुल हिंद के और शागिर्द पढ़े हैं, शेखुल इस्लाम पढ़े हैं, इन्होंने कहा हम तो मनवा के रहेंगे कि ये मुल्क आजाद हुआ है और जितने यहाँ लोग रहते हैं सब अपने अपने दीन धर्म के मुताबिक अमल करें और जिंदगी गुजारें, उसमें किसी को दखल देने की कोई हाजत और जरूरत नहीं। ये कानून है मुसलमानों का। लेकिन आप क्या करें, हम तो यकसा सिविल कोड बनाएंगे। सुभान अल्लाह, सब एक चीज एक साथ मिला दोगे? दाल के साथ क्या क्या मिलाओगे? अगर आप जरा से दो चमचे शक्कर डाल दीजिए तो हंगामा हो जाएगा। मम्मिया दाल में शक्कर डाल लो, क्या शक्कर बुरी चीज है? जी बिल्कुल बुरी चीज नहीं, बहुत अच्छी चीज है, लेकिन दाल में ना डालना। दाल नमक को चाहती है, दाल खाने वाले नमकीन दाल खाते हैं, तो आपको इसमें किसी के घर में दखल देने की क्या जरूरत है? इसी तरीके से कुरान के मामले में सारे मुसलमान डरे हुए हैं, क्यों? कहीं नमाज रोक दी गई कि साहब नमाज लाउड स्पीकर से अजान नहीं दी जाएगी। ये मैं इशारे, मुझे बयान बाद में करना है, ये जब इशारे आपके सामने रख रहा हूं कि नमाज अजान नहीं होगी लाउड स्पीकर पर। वो एक मदरसे में क्या कहा गया, कहा कि देखो भाई ये सरकारी मदरसा है और यहां तनख्वाह गवर्नमेंट देती है, गवर्नमेंट की तनख्वाह पर जुमे के दिन तुम्हें काम करना होगा। इन पगलों से पूछो क्या 8 दिन काम लोगे? इतवार की भी छुट्टी हमारी दाढ़ी की वजह से तुमने बंद कर दी। अरे जब इतवार के दिन हम काम कर रहे हैं तो जुमे के दिन छुट्टी से हमको क्यों मना कर रहे हो? मैं इस वजह से कि तुम मुसलमान हो रहा है या नहीं हो रहा है। ये सारी बातें आज आपके सामने है। मैं कोई सियासी किस्म का आदमी नहीं हूं, याद रखिए, और ना सियासत मुझे आती है। सीधी बात यह, मैं तो आपको यह बताना चाहता हूं कि मुल्क क्या है। इस मुल्क में मस्जिदों की आबादी, मैंने एक तकरीर की थी बाबरी मस्जिद के गिरने के बाद लखनऊ में, और उस वक्त मैंने एक बात कही थी कि आज मस्जिदों के गिराने वाले, मस्जिदों के शहीद करने वाले, मस्जिदों को ढाने वाले जो लोग हैं, हम उनको किसी जात के साथ, किसी मजहब के साथ मखसूस नहीं करेंगे। क्यों? दहशतगर्दी का कोई मजहब नहीं होता। क्या मस्जिद को गिराना दहशतगर्दी नहीं? इसका उलट जाओ, अगर मुसलमान कोई मंदिर गिराता है तो उस मुसलमान को भी हम दहशतगर्द कहेंगे। क्यों? मस्जिद और मंदिर
ये उन लोगों के लिए है जो हिंदुस्तानी है। मैंने वहां कहा कि मुसलमान मंदिरों की हिफाजत करें और हिंदू मस्जिदों की हिफाजत करें, इस तरह मुल्क चलेगा, इस तरह मुल्क आगे बढ़ेगा। हजरत मौलाना अरशद मदनी क्या कहते हैं कि मुल्क के अंदर मोहब्बत और प्यार की फिजा कायम करो, मोहब्बत के अंदर, मुल्क के अंदर मोहब्बत और प्यार की फिजा कायम करो, दुश्मनी और अदावत को तर्क करो। आज ये माहौल होना चाहिए हमारे लिए। तो आज लोग डटे हुए हैं, ये जलसा इसका उन्वान रखा गया तहफ्फुज़ शरीयत। मैं एक बात आपको समझाता चलूं कि तहफ्फुज़ शरीयत का ये मतलब नहीं है कि हम शरीयत की हिफाजत, शरीयत की हिफाजत तो अपनी जगह के ऊपर है और रहेगी। मैंने इंशाअल्लाह नहीं कहा, क्यों? कुरान में अल्लाह कह रहा है क्या, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, कि हमने, हाँ हाँ हमने, हम ही ने इसको नाजिल किया और हाँ हम खुद इसकी हिफाजत करने वाले। एक वक्त आने वाला है, हो सकता है आ जाए, अगर नहीं तो अल्लाह उस वक्त को न लाए, हम वो वक्त न देखें कि हाफिज़ कुरान कुरान से महरूम किए जाए। कुरान मजीद आज पुकार पुकार के कह रहा है कि ऐ जुल्म करने वालों, आओ और आ करके हमें खत्म करो, देखो तुम खत्म हो जाओगे मगर हम नहीं खत्म होंगे। मैं पूरी दुनिया को चैलेंज दे करके कह रहा हूं, पूरी दुनिया के अंदर यह चैलेंज है कि दुनिया में जितनी मजहबी किताबें हैं, सबसे ज्यादा छपने वाला बिकने वाला कुरान, सबसे ज्यादा शाया होने वाला कुरान, बेशक आज मस्जिदें कम हैं और कुरान तरावी पढ़ने वाले ज्यादा हैं। क्यों? इसलिए कि कुरान तो अल्लाह की हिफाजत में है, कुरान अल्लाह की हिफाजत में है, लेकिन बददीन बदफितरत हमेशा से इस्लाम के पीछे पड़े हुए हैं और मुसलमानों को जीने नहीं देना चाहते। फ्रांस में एक मीटिंग हो रही है, फ्रांस में एक मीटिंग हो रही है, उसमें यह तय होगा क्या कि दुनिया से मुसलमानों को कैसे खत्म किया जाए, दुनिया में मुसलमानों को कैसे मिटाया जाए। इंतहाई खुफिया मीटिंग, सीक्रेट मीटिंग, मुसलमान कैसे खत्म हो। सारे लोग इस पर इत्तेफाक करते हैं कि मदरसों को खत्म कर दो और तबलीगी जमात को खत्म कर दो, इस्लाम खुद ब खुद खत्म हो जाए, इस्लाम की रूह निकल जाएगी। अगर तबलीगी जमात खत्म हो गई या मदरसे खत्म हो गए तो ये मदरसों को बाकी रखना हुकूमत का काम नहीं है, हमारा काम नहीं है। अल्लाह अपने नाम की खुद हिफाजत करेगा इंशाअल्लाह, अल्लाह अपने काम की खुद हिफाजत करेगा। आज क्या हो रहा है, यकसा सिविल कोड बन गया तो इस्लाम मिट गया, यकसा सिविल कोड बन गया तो इस्लाम मिट गया। आज मुसलमानों को हरेसमेंट किया जा रहा, मुसलमानों को बुजदिल बनाया जा रहा है। मुसलमान हर वक्त खौफ में रहें, और आसार तो ऐसे लग रहे हैं कि जो यहां के हुक्मरान हैं वो चाहते हैं कि पूरे हिंदुस्तान की पब्लिक जो है वो गुलाम हो जाए, जिस तरह अंग्रेजों के गुलाम थे इसी तरह आज इन फिरका परस्तों के गुलाम हो जाए, ये चाहते हैं। लिहाजा ऐसी सूरत में हमको और आपको जांचना पड़ेगा और देखना पड़ेगा। बड़ा अच्छा उन्वान है तहफ्फुज़ शरीयत, इसमें कोई शुबा नहीं कि सब मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, शरीयत की हिफाजत की जरूरत है। ये बताओ कब जुल्म नहीं हुआ है, कौन सा जमाना ऐसा है कि जुल्म नहीं हुआ? हर जमाने में जुल्म हुआ है। अगर कोई कहे हजरत आदम से चलो तो हम वहां से चलने के लिए तैयार, हजरत आदम के वक्त से खैर और शर की लड़ाई जारी, हर जमाने में, नमरूद के जमाने में, फिरौन के जमाने में,
हर जमाना देख लीजिए, एक तरफ खैर है और एक तरफ शर है, और एड़ी चोटी का जोर लगाया जा रहा। मुसलमान दहशतगर्द है और कोई दहशतगर्द नहीं। मैं आपसे पूछता हूं कि तुम दहशतगर्दी को किसी मजहब के साथ क्यों जोड़ते हो? गांधी के कत्ल करने वाले कौन हैं? लेकिन हम कहते हैं नहीं, हम हिंदू मजहब के साथ इसको नहीं जोड़ेंगे, ये उसका अपना फेल है, मजहब का फेल नहीं। इसी तरह मुसलमानों में अगर कोई गलत काम कर रहा है, बात लंबी होगी, लिहाजा आइए इस्लाम का असली मुकाबला यहूद नसारा से। इस्लाम का असली मुकाबला यहूद नसारा से है। मेरे मुहतरम उलमा, बाइज्जत उलमा जो सब मेरी सरपरस्ती मेरे पीछे बैठकर फरमा रहे हैं, मैं उनसे कहता हूं आप बताइए कि कुरान मजीद में सबसे ज्यादा मुकाबला यहूद और नसारा का है या नहीं? बेशक सबसे ज्यादा कुफार मक्का से जो मुकाबला हुआ है वो लाइल्म है, जाहिल है, वो हजारों खुदा मानने के लिए तैयार, ये तो अहले किताब। लिहाजा कुरान का मुकाबला, इल्मी मुकाबला इन लोगों से हुआ। यहूद क्या चाहते हैं? इस्लाम मिट जाए, इस्लाम खत्म हो जाए। ऐ यहूदी जहनियत को परवान चढ़ाने वालों, यहूदी जहनियत के लिए काम करने वालों, कान खोल कर सुन लो, कान खोल कर सुन लो, जो तुम कर रहे हो यही तुम्हारे अब्बा दादा करते हुए आए। इस्लाम को मिटा दो, इस्लाम को खत्म कर दो, कुरान छीन लो, मसाइल छीन लो, इनका पर्सनल कानून, इनका शख्सी कानून इनके लिए मखसूस न रहे बल्कि सबका कानून बन जाए। जो सबका कानून, जो सबका कानून वो आपका कानून, सुभान अल्लाह। तो कुरान कैसे उतरा? कुरान आज तक मौजूद है। ये मसाइल, ये बातें जो आज हमारे सामने आ रही हैं, मैं कहना ये चाहता हूं साफ लफ्जों में कि ये इनके पुरखे भी कह गए, यही कह गए। पढ़ो कुरान, वलन तरवा अंकल यहूद वलन नसारा हत्ता तत्तबिया मिल्लतहुम, नहीं राजी होंगे यहूद और नसारा यहां तक कि ए पैगंबर ये यहूदी तुम्हें यहूदी बना ले, ये नसारा तुम्हें नसरानी बना ले तो ये राजी हो जाएंगे। अल्लाह क्या कह रहा है? हत्ता तत्तबिया मिल्लतहुम, यहां तक कि आप इनकी मिल्लत के मुत्तबे और पैरोकार मानने वाले ना हो जाए। हजरत अकदस हकीमुल उम्मत मौलाना अशरफ अली थानवी इसके आगे लिखते हैं, और ये मुहाल है, लिहाजा ए यहूदियों, ए नसरानियों, नबी का तुम्हारी मिल्लत का कबूल करना भी मुहाल। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नबी तुम्हारी मिल्लत को कबूल कर ले ये नहीं हो सकता। क्या कहा था? अल्लाह के आखिरी पैगंबर हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 13 साल शुरू शुरू में मक्के में रहे, चैन नहीं है, चैन नहीं है, सताए जा रहे हैं, हां हां सताए जा रहे हैं। कैसे सताए जा रहे हैं? अगर बयान किया जाए तो सारा वक्त उसी में लग जाएगा। न दिन चैन है न रात चैन, हर तरह से सताए जा रहे हैं। क्या नबी तलवार उठाए हुए हैं? जी नहीं, मालिक ने मना कर दिया है कि तलवार ना उठाना, तलवार नहीं उठ रही है। 13 साल तक जुल्म का शिकार कौन हुआ है? अल्लाह पाक की कसम, कायनात अर्जी में, कायनात समावी में अल्लाह का सबसे ज्यादा चहीता अगर कोई है तो वो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये जुल्म सह रहे हैं, परेशानियां बर्दाश्त कर रहे हैं, कभी सुमैया को शहीद होते देख रहे हैं, कभी बिलाल को तड़पते हुए देख रहे हैं, कभी खब्बाब को दहकते हुए अंगारों पे
तड़पते हुए देख रहे हैं। अजीब कैफियत है, आह करें, चीखें, चिल्लाएं, नहीं ये नहीं होगा। ए अल्लाह के आखिरी पैगंबर, हम आपके सदके जाएं, हम आपके कुर्बान, आप हमें ये बताइए कि मेरे आका क्या आपको बुरा नहीं लग रहा है? आप फरमाएंगे, आप जवाब देंगे, हाँ हमारा अल्लाह हाकिम भी है, हमारा अल्लाह हकीम भी है, हमारे अल्लाह ने जो हमें हुक्म दिया वो हम कर रहे हैं। सहते रहेंगे तकलीफ, बर्दाश्त करते रहेंगे तकलीफ, क्या ये नहीं हो रहा है? सारे मक्के में कोई एक आदमी हुजूर या सहाबा के हाथों मारा गया हो तो बता दो। फिर एक वक्त आया कि अल्लाह ने कहा अब आप यहां से निकलिए, यहां से जाइए। ये बहुत आरजू रहती है कि मुल्क से निकाल दें, जाओ जाओ यहां से, तुम जाओ, तुम विदेशी हो, यहां से निकलो, तुम विदेशी हो। बनारस के प्लेटफार्म पर धूप में मई जून के जमाने में मैं खड़ा हुआ हूं और बैठने के लिए जगह नहीं, एक साहब बैठे हुए हैं कि तुम्हें नहीं बैठने देंगे, तुम विदेशी हो, तुम विदेशी हो। ये आज की बात नहीं है। وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من ارضنا او لتعودن في ملتنا, क्या कहा? ये जो दुश्मन है कह रहे हैं हम तुम्हें निकाल देंगे, नहीं रहने देंगे। कुरान क्या कह रहा है कि ए पैगंबर, ये तुम्हें निकाल तो जरूर रहे हैं, ये तुम्हें निकाल तो जरूर रहे हैं, लेकिन ये तुम्हारे निकल जाने के बाद मक्के में ठहर नहीं पाएंगे, थोड़े दिनों रुकेंगे, उसके बाद में इनको कभी आना नसीब नहीं होगा। ला यलबसून खिलाफक इल्ला खलीला, कि आपके पीछे ये लोग नहीं। आज मक्का है, दहशतगर्दों का दाखिला बंद, आज मक्का है। क्यों? मक्के में सताया गया है, मक्के में मारा गया है। उस वक्त कोई ऐसा नहीं है सहाबी जो अल्लाह के पैगंबर से शिकायत कर रहा हो, जुल्म हो रहा। नतीजा क्या हुआ पता है आपको? जब मक्का फतह हुआ, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ सहाबा आए हुए और अच्छी खासी तादाद है, पहाड़ों पे ये लोग बैठे हुए हैं, टिके हुए हैं, रुके हुए हैं। जब रात में चूल्हे जल रहे हैं खाना पकाने के लिए, तो सब तरफ रोशनी रोशनी अंधेरे में नजर आ रही है। देखा क्या होगा, होश हवास उड़ गए, होश हवास उड़ गए। नतीजा ये बरामद हुआ कि उनके हौसले पस्त हो गए और सुबह मक्के में कोहराम मचा हुआ है। लो वो फिर आ गए जिनको निकाला था, जो यहां से गए थे फिर आ गए, अब आज तो चुन चुन के मारे जाएंगे। उस वक्त मुसलमान नहीं हुए थे, अबू सुफियान हजरत के रूबरू खड़े हुए और यूं अर्ज कर रहे हैं, आज तो मक्के में खून बहेगा, आज मक्के में कोई एक भी मक्के में रहने वाला सलामत नहीं रहेगा, आज आपकी तलवार की जद में सब आ जाएंगे। मेरे आका सलाम हो आपकी मोहब्बत पर, सलाम हो आपकी मुरव्वत पर और सलाम हो आपकी रहमत पर। आपने अबू सुफियान की तरफ देखा, अल्लाह अल्लाह किस निगाह से देखा हो? अबू सुफियान ने कहा आज मक्के में खून बहेगा, आका फरमाते क्या कह रहे हो? मन दखल दारा अबी सुफियान काना आमिना, इसके कहने के लिए भी अल्लाह रब्बुल इज्जती वल जलाल की कसम हौसला होना चाहिए। हुजूर देख के कह रहे हैं कि अबू सुफियान तुम्हारे घर में जो चला जाएगा उस पर तलवार नहीं उठेगी। मन दखल दारा अबी सुफियान काना आमिना, देख रहे हैं आप, अबू सुफियान के घर में जो चला गया उसको अमन मिल गया।
ابو سفیان کو ہمت ہوئی اور یوں عرض کیا کہ مکہ پورا شہر ہے، میرے گھر میں کتنے آدمی جا پائیں گے؟ آپ امن انہی کو دیں گے جو میرے گھر میں جائیں گے؟ آپ نے فرمایا، اچھا، من دخل البیت فہو آمن، جو مجھے دیکھ کے تلوار رکھ دے، جو بیت اللہ شریف کے اندر چلا جائے اس کے لیے امن. کب بیت اللہ شریف میں بھی نہیں جا پائیں گے سب لوگ، پھر امن کیسے ملے گا؟ آپ نے فرمایا، من القى الصلاح فہو آمن، جو مجھے دیکھ کے تلوار رکھ دے اس کے لیے امن. اللہ کے پیغمبر بدلہ ان سے نہیں لے رہے جنہوں نے نکالا، جنہوں نے ستایا، یہ ہیں مسلمان. اور مسلمانوں کی صحیح تصویر جو میں عرض کر رہا ہوں کہ مسلمان کسی کا گھر اجاڑنے نہیں آیا ہے، گھر بسانے آیا، چراغ بجھانے نہیں آیا ہے، چراغ جلانے آیا، کھانا چھیننے نہیں آیا ہے، کھانا کھلانے آیا ہے، غریب بنانے نہیں آیا ہے، پیسہ دینے آیا. میں آپ کو مسئلہ بتا رہا ہوں جو مفتی صاحبان بیٹھے ہیں، اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو میرے زبان پکڑیں اور کہیں کہ تو غلط کہہ رہا ہے. اگر ہم کھانا کھا رہے ہیں، ہمارا پیٹ بھر رہا ہے، اور ہمارا پڑوسی برابر میں بھوکا ہے اور وہ غیر مسلم ہے، بتائیے ہمارے لیے کھانا جائز ہے یا اپنے غیر مسلم پڑوسی کو بھی کھانا کھلانا ضروری ہے؟ اس وقت ہم کو اپنے غیر مسلم بھائی کو کھانا کھلانا ضروری ہے. یہ کہاں سے ملا؟ اسلام سے ملا. دشمنوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، دشمنوں کے ساتھ نیکی کرنا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما رہے ہیں، میں درمیان میں اس طرف متوجہ ہو گیا. ہجرت فرما کر مدینے پہنچے ہیں، اور مدینہ منورہ یہودیوں کا ایک بہت بڑا گڑھ سمجھا جاتا تھا. آپ پہنچنے کے بعد فرما رہے ہیں، نکالو یہودیوں کو مدینہ پاک سے، ان کو یہاں سے بھگاؤ. حکم ہوا آقا کا، یہودی مدینہ سے نکالے گئے. لیکن یاد رکھیے، یہودی بڑے ضدی ہوتے ہیں، جو ضدی ہو وہ یہودی کا تابع دار. یہودی بڑے اڑیل ہوتے ہیں، جو اڑیل ہو وہ یہودیوں کا نام لیوا اور تابع دار ہے. اسی طرح اگر میں کہہ دوں جو وعدہ خلاف ہو وہ یہودیوں کا متوالا ہے، اس لیے کہ قرآن میں یہودیوں کو وعدہ خلاف بتایا گیا، فبما نقضہم میثاقہم، تو ان کی فطرت تھی، عہد کیا، وعدہ کیا، توڑ دیا. وعدہ توڑنا ان کی فطرت ہے. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہندوستان میں یہودیوں کے لیے کام کیا جا رہا ہو؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ یہ ملک جو ہے وہ یہودیوں کے ساتھ بیچا جائے؟ مدینے سے یہودیوں کو نکالا گیا، ان کی قیادیوں کی وجہ سے، ان کی بدماشیوں کی وجہ سے، اور ان کے نفاق کی بنیاد. نکالے گئے مدینے سے. لیکن میں نے آپ سے کہا تھا چچوندر بہت دیر میں مرتی ہے، چچوندر معمولی چوٹ سے نہیں مرتی ہے. یہودی نکل تو گئے دیکھنے میں، لیکن ادھر ادھر یہ سب بسے رہے اور موقع کی تلاش میں رہے. حضرت صدیق اکبر کے زمانے میں خاموش، حضرت فاروق اعظم کے زمانے میں خاموش، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آیا تو انہوں نے کروٹ بدلی اور جھانک کے دیکھا کہ اب ذرا سا کچھ موقع مل سکتا ہے، لہذا پھر یہ اپنی قیادیوں میں آگے بڑھے اور حضرت عثمان کو شہید کروانے میں سب سے آگے یہی فتنہ پرور. شہید ہوئے حضرت عثمان، دیکھیے کام ہو رہا ہے. حضرت عثمان شہید ہو گئے، پھر حضرت علی کو شہید کروایا انہوں نے، پھر حضرت حسن کی باری آئی، پھر اسی طرح حضرت حسین کی باری آئی. تفصیلات میں جانے کا یہ وقت نہیں، میں آپ کو صرف اشارے بتا رہا ہوں کہ یہودیوں کو نکالا گیا پہلی مرتبہ مدینے سے. حضرت فاروق اعظم کے زمانے میں اور ایک بات ہوئی، وہ یہ
कि इनको मदीने से निकालने के लिए हुजूर ने हुक्म दिया था, फारूक आजम खड़े हुए। अभी मौलाना अनवार साहब ने एक बात कही है, अतालीक उम्मत, फारूक आजम नब्बाद इंसानियत, इंसानियत की नब्ज देखने वाले फारूक आजम है। कौन फारूक आजम? जिनकी ताईद अल्लाह ने कुरान में की। कौन फारूक आजम? जिनके नाम से शैतान भागता। कौन फारूक आजम? जिनको दुआएं कर करके अल्लाह के पैगंबर ने अल्लाह से मांगा है, वो फारूक आजम। उन्होंने क्या कहा कि हुजूर ने मदीने से निकाला था इन यहूदियों को, जजीरतुल अरब से निकालो। चुनाचे जजीरतुल अरब से निकाला गया। कुरान पढ़ो, क्या लिखा है, हुवल्लज़ी अख़रजल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताब मिन दियारिहिम लिअव्वलिल हश्र। पहली मर्तबा फारूक आजम, पहली मर्तबा हुजूर ने निकाला यहूदियों को मदीने से। ये पहली मर्तबा का क्या मतलब है? ये हजरत मौलाना मुस्तकीम साहब बैठे हुए, ये मुझे नहीं मालूम कि इन्होंने कह हज किए हैं, दो चार तो किए ही होंगे, बम्बई के माशाल्लाह एक जिम्मेदार उलमा में से हैं। इनसे मैं कहूं जब आप हज करने गए थे तो ये कहेंगे कब, पहली मर्तबा या दूसरी मर्तबा या तीसरी मर्तबा? अगर किसी ने हज किया है तो जब मैं हज पर गया था तो ये वाकया हुआ, और अगर किसी ने हज किया तो ये कहेगा जब मैं पहली मर्तबा हज करने गया। ये मर्तबा कहां से लगा? ये मर्तबा इस बात से लगा कि पहली मर्तबा कहा तो लिहाजा पता चला कि दूसरी मर्तबा भी हज किया है। अल्लाह ने फरमाया हुजूर के लिए कि पहली मर्तबा इनको निकाला यहूदियों को, कहां से? मदीने से। लिहाजा पता चला कि दूसरी मर्तबा भी ये वाकया पेश आएगा। अगर मर्तबा का अव्वल हश्र ना होता तो ये मतलब ना मालूम होते। लिहाजा कुरान से साबित है फारूक आजम का मदीने से नहीं बल्कि जजीरतुल अरब से निकलवाना। जजीरतुल अरब से निकलवाना। जब सद्दाम हुसैन ने इराक में कॉन्फ्रेंस की थी अब से तकरीबन 30 साल पहले यहूदियों के खिलाफ, तो 2-3-4 मिनट 5 मिनट मुझे भी कुछ कहने का मौका मिला था, तो मैंने वहां यही कहा था कि अव्वल हश्र हुजूर के जमाने में हुआ और सानिय हश्र फारूक आजम के जमाने में हुआ और सालिस हश्र, सद्दाम हुसैन की तरफ इशारा करके कहा इनके जमाने में होगा। पूरा अरब खड़ा हो गया। जब कुरान की यह आयत हमने पढ़ी तो बहुत सारे लोगों ने कहा हमें पता नहीं था कि कुरान में ये मजमून भी मौजूद। हमने कहा सराहत के साथ मौजूद है, देख लीजिए। फिर एक शेर भी मैंने उनको सुनाया, तवक्कल आला रब्बिल खलाइक कुल्लिहा, तवक्कल आला रब्बिल खलाइक कुल्लिहा, सयाती का नसरुल्लाह बिल फतह कामिला। लेकिन नजर लग गई, नजर लग गई, बेईमानों की बेईमानी सामने आई, दहशतगर्दों की दहशतगर्दी सामने आई, चाहे वो अमेरिका हो या बरतानिया या जो भी हो, वो सामने आ करके सद्दाम हुसैन जैसे इस्लाम के सपूत को हमारी निगाहों से ओझल किया। लेकिन याद रखो इसके बावजूद तुम इस्लाम को न मिटा पाओ, इस्लाम नहीं मिटेगा, इस्लाम नहीं खत्म होगा। यहूदियों ने ठानी कि क्या करें, कैसे मुसलमानों को बर्बाद करें, कैसे मुसलमान, अभी मौलाना अनवार बयान कर रहे थे, मैं मिला रहा हूं अपनी तकरीर को उनकी तकरीर से, उनका इस्लाम को कुरान नहीं खत्म कर पाएंगे, इस्लाम को मिटाने के लिए हदीस नहीं मिटा पाएंगे। कहा जितनी हदीसें हैं तमाम की तमाम हदीसें सहाबा के वास्ते से आई हैं, लिहाजा सहाबा को मिटा दो, खुद बखुद कुरान हदीस मिट जाएगी, सहाबा को मजरूह कर दो। जब कुरान के रावी गलत हो जाएंगे तो कुरान को कौन मानेगा? मेरे भाई गौर करना है कि आज हम किस दौर से गुजर रहे हैं और कहां जा रहे हैं। हमको और आपको यह सोचना पड़ेगा, यहूदियों ने इस्लाम के खिलाफ जो महाज बनाया है, इस्लाम के खिलाफ
जो कार्रवाइयां की हैं वो तुम्हारे सामने हैं। अगर उनकी तफसीलात में जाया जाएगा तो बहुत वक्त लगेगा। मैं ये कहना चाहता हूं कि अल्लाह ने वादा किया और क्या कहा, ये ना कहो कि हम मुसीबत में हैं। आज हम कहते इस स्टेज से कहते हैं, जमीयत उलमा के स्टेज से कहते हैं और मुसलमान मुसलमानों के स्टेज से कहते हैं और इंशाअल्लाह मरते वक्त तक कहेंगे कि जलेंगे हम तो जल जाएगा सारा गुलसिता माली, जलेंगे हम तो जल जाएगा सारा गुलसिता माली। समझ मत सहने गुलशन में मेरा ही आशियाना है। अगर हम ख़त्म होंगे तो फिर हिंदुस्तान में कुछ भी नहीं रहेगा। क्यों? अल्लाह ने अपना नाम लेने वालों को वजह करारे कायनात फरमाया। बेशक बेशक जब अल्लाह का नाम लिया जाएगा तो धूप निकलेगी, सूरज निकलेगा, चांद नजर आएगा, सितारे नजर आएंगे, आसमान नजर आएगा। और अगर अल्लाह का नाम बंद हो जाएगा तो अंधेरा अंधेरा हो जाएगा, कोई नहीं नजर आएगा, एक सांस लेने वाला परिंदा भी नजर नहीं आएगा, एक चींटी और एक चीटा भी नजर नहीं आएगा, एक मच्छर और मच्छर से छोटा कोई कीड़ा भी नजर नहीं आएगा। ये आलम बाकी है, अल्लाह के नाम पर बाकी है। समझ जाओ समझ जाओ समझ जाओ। आज अगर अल्लाह का नाम मिट जाएगा, ये बड़ा खूबसूरत लफ्ज है कि यकसा सिविल कोड और मुसलमानों का कानून है शरीयत, मुसलमानों का शख्सी कानून और हिंदुओं का शख्सी कानून और सिखों का शख्सी कानून, ये सब आप दफन कर देंगे। सुन लो, अगर आज एक हिंदू मारा जाता है तो हम नहीं कहेंगे कि हिंदू मारा गया, हम कहेंगे हिंदुस्तानी मारा गया। बेशक अगर आज एक मुसलमान मारा जाता है तो हम नहीं कहेंगे कि मुसलमान मारा गया बल्कि हिंदुस्तानी मारा गया। तुम कानून को बदल रहे हो, तुम बदल जाओगे। मैंने कहा था दारुल देवबंद में दहशतगर्दी मुखालिफ कॉन्फ्रेंस में कि अगर हम मिटेंगे तो फिर लाल किले की लाली भी मिट जाएगी और व्हाइट हाउस की सफेदी भी मिट जाएगी, कुछ नहीं रहेगा दुनिया में, कुछ भी सलामत नहीं रहेगा। याद नहीं है 313 के निहत्ते लश्कर खड़े हुए हैं, 313 तलवारें नहीं है, जिरा नहीं है, बख्तर नहीं है, भाले नहीं है, बर्छी नहीं है, कुछ नहीं है इनके सामने, कुछ नहीं है इनके सामने। इनके सामने लकड़ियां हाथ में लिए हुए, रोजे की हालत में है और पैर में जूते भी नहीं है, चिथड़े लपेटे हुए, अजीब हालत है, अजीब कैफियत है। अल्लाह के पैगंबर हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है, क्या हुआ? हुजूर दुआ फरमा रहे हैं कि अल्लाह इनको बचा ले, अल्लाह इनको बचा ले। ये नहीं कह रहे हैं, ये कह रहे हैं बड़े नाज से कह रहे हैं, सहाबा बदरी सहाबा जो बद्र में थे वो सहाबा हुजूर के साथ हैं और हुजूर क्या कह रहे हैं, अल्लाहुम्मा इन शिता लन तुबद, ये तो बुखारी के अल्फाज, और अल्लाहुम्मा इन तहलिक हादिहिल उसाबता लन तुबद अला वजहिल अर्दी अबदा। ए अल्लाह अगर ये खत्म हो गए तो फिर रुए जमीन पर तेरा कोई नाम लेने वाला बाकी नहीं रहेगा। क्या मतलब है? अगर ये खत्म हो गए तो कयामत आ गई। लिहाजा वजह करारे कायनात सहाबे इकराम हैं और सहाबे इकराम के मानने वाले। लेकिन मुसलमानों, बस आखिरी हिस्सा सुना रहा हूं आपको, आखिरी बात कह रहा हूं, ये कॉन्फ्रेंसों से काम चलने वाला नहीं, अच्छी तरह सुन लीजिए। हमने कन्वेंशन कर दिया, कन्वेंशन बड़ी चीज होती है, कॉन्फ्रेंस छोटी चीज होती है। काहे के लिए? मिल्लत की हिफाजत, कुरान की हिफाजत, शरीयत की हिफाजत, बिला रैब बिला शक बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी। लेकिन सिर्फ इतना ही काफी नहीं है। हमें आप बताइए कितने फीसदी मुसलमान सचमुच मुसलमान,
अल्लाह की मदद तो मुसलमानों के लिए है। कहां गए वो मुसलमान जो तहज्जुद का वक्त भी नहीं पूछते कब से कब तक है? हुजूर ने फरमाया रात में पढ़ो तो सारी रात वो तहज्जुद में खड़े हुए हैं। ये कौन है? सारी रात तहज्जुद, एक साल तक पूरी रात जागे और फिर अल्लाह को खुद तरस आया। कितने शान से फरमाया इन रब्बका यालमु अन्नका तकूमु अदना मिन सुलुसिल लैल व निसफहु व सुलुसहु व ताइफतुम मिनल लदीन माक। ए पैगंबर, आपको मालूम है, अल्लाह को मालूम है, अल्लाह जानता है कि आप रात में, रात के खास हिस्से में खड़े होते हैं और आपके साथ एक जमात भी होती है सहाबे इकराम की। मैं ये अर्ज करना चाहता हूं कि आज मानने वाले मुसलमान कहां हैं? अगर आज कोई बात कह दे, हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर का वाकया भी आपने सुना है, नहीं सुना है कि छींक आई तो उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मना किया उनको हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर ने, मना किया और जो साथ बैठे हुए थे वो मान भी गए। आज अगर किसी गलत बात को हम मना करें तो कितने लोग मानने के लिए तैयार हैं? मजाक उड़ाने के लिए सब तैयार, तफरी करने के लिए सब तैयार है। सच बताओ मुसलमानों, कितने घरों से कुरान की आवाज आती है और कितने मुसलमानों के घर में नाच और गाना होता है और नाच और गाने की आवाज आती है या नहीं आती है? बताओ, आज मुसलमानों की लड़कियां सड़क के ऊपर डांस करती हैं बारात में या नहीं करती? फिर क्या मदद इनके लिए आएगी? सच बताओ, अल्लाह इंतकाम नहीं ले रहा, अल्लाह इंतकाम नहीं ले रहा है, लेकिन मदद के आने में देर है। कुरान क्या कह रहा है? क्या तुम समझते हो वैसे ही जन्नत में चले जाओगे? अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नत वलम्मा यातिकुम मसलुल लदीन खलौ मिन क़ब्लिकुम मस्सतहुमुल बासाउ वज़्ज़र्राउ वज़ुलज़िलु हत्ता यकूलर रसूल वल्लदीन आमनु माहु मता नसरुल्लाह अला इन्ना नसरल्लाहि करीब। कुरान क्या कह रहा है? मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम। हमारे ऊपर अल्लाह का अजाब हो रहा है, काहे के लिए? नमाज पढ़ने वाले पे अजाब है, हलाल खाने वाले पे अजाब है? नहीं, नमाज की तरफ तवज्जो, हलाल की तरफ रगबत, यह है तहफ्फुज़ शरीयत। हलाल की तरफ रगबत, तलाक को खिलवाड़ ना बनाओ। तलाक बेशक तीन तलाक है, लेकिन तीन तलाक को यकबारगी इस्तेमाल करना, जब एक मरतबा से काम चल जाता है, दो मरतबा से काम चल जाता है, बहुत मजबूरी हो और कोई आदमी देना चाहे, हो जाएगी तलाक। लेकिन आपको यह बताना मकसूद है कि आज दीन पर, अच्छा छोटी सी बात, कितने हमारे भाई कितने बहनें ऐसी हैं, कितने भाई ऐसे हैं, कितनी बहनें, कितनी लड़कियां जो बाकायदा प्लेट को खाने के बाद साफ करते। आप कहिएगा ये तो मामूली बात है, हाँ बस इसी चीज ने तो हमें बर्बाद किया है, ये तो मामूली बात है। दीन की कोई बात मामूली नहीं है, मेरे आका की कोई सुन्नत मामूली नहीं, मेरे आका का कोई तरीका मामूली नहीं है। आका की जो बात है वो अपनी जगह आला से आला है। अगर न यकीन हो तो सहाबा से पूछ लो, उनसे बड़ा मोतबर कोई गवाह। लुकमा गिर गया, बादशाह के दरबार में बैठे हुए हैं, जमीन पे बैठ के या झुक करके वही गिरा हुआ लुकमा उठा रहे, लोगों ने कहा ये क्या कर रहे हो, यहां सारे के सारे बड़े बड़े लोग मौजूद हैं, तुम तौहीन कर रहे हो दरबार की। तुम मुस्कुराए और कैसा, कैसी अजीब उनकी मुस्कुराहट होगी, वो हंसे और कहने लगे इन अहमकों की वजह से हम अपने आका की सुन्नत छोड़ दें, ये नहीं हो पाएगा, आका की सुन्नत हमारे कलेजे से रहेगी, इन बेवकूफों की वजह से हम हुजूर की सुन्नत छोड़ दें। मुसलमानों, आज दीन पर कितना हमें कायम रहना,
इसका फैसला जिस दिन अच्छा हो जाएगा और जिस दिन पूरा अमल हो जाएगा, अल्लाह की नुसरत आंखों से नजर आएगी। आज इतना सब कुछ होने के बावजूद अगर हमारे साथ कोई जुल्म करता है तो अल्लाह उसका इंतकाम लेता। अल्लाह के साथ सामने हमारा जुल्म रायगा नहीं जाता है, अल्लाह इंतकाम ले रहा है, हमारे जुल्म का बदला ले रहा है हमारा मालिक। और अगर हम सचमुच नमाजी बन जाएं, क्यों भाई, बंबई की बात ले लीजिए, यहां तो मस्जिदें बहुत ज्यादा हैं, बहुत कम है, मस्जिदें बहुत कम है, मुसलमानों ने नमाज पढ़ने के लिए जमात खाने बना रखे हैं, ठीक है, ऐसी कोई जगह मुंतखब करो जहां बहुत मस्जिदें हैं और वहां मुसलमानों की तादाद ज्यादा नहीं है, अगर 90% और 80% वहां नमाजी आ जाए, मैं सच आपसे कहता हूं कोई मस्जिद ऐसी रहो कि जिसमें जगह हो नमाज पढ़ने वालों के लिए, पूरी मस्जिद लबालब हो जाएगी, भर जाए। आज कहां गए वो नमाजी? काले बिल्ले बांधने से मसला नहीं हल होगा, शरीयत में तहफ्फुज़, शरीयत का तहफ्फुज़ करेंगे और बाइकाट करेंगे करने वालों का, जो लोग इसके अंदर गड़बड़ कर रहे हैं, छेड़छाड़ कर रहे हैं, उनका बाइकाट करेंगे, ठीक है ये जज्बा, लेकिन याद रखो यही मसले का हल नहीं। हमको सबको मुसलमान बनना, सही माना में मुसलमान बनना है। एक दिन हजरत मौलाना असाद मदनी रहमतुल्लाह अलैह मुझसे फरमाया, मैं उस वक्त भी हजरत के जमाने में भी जनरल सेक्रेटरी नाजिम उमूमी था, फरमाया कि इस्लाह मुआशरे के उसूल तैयार करो। मैंने 10-12 उसूल लिखे, हजरत को दिखलाए, कहले भाई इसमें नमाज तो लिखा नहीं तुमने नमाज को। अब मैं अपनी जगह पे सोच रहा हूं, अब से तकरीबन 20 साल पहले की बात है कि अल्लाह नमाज को क्यों बढ़ा रहे हैं। हजरत ने फरमाया कि तुम अपने दादा को भूल गए, वो मुरादाबाद के जमीयत के इजलास में आए इमाम अहले सुन्नत मौलाना अब्दुल शकूर फारूकी, हजरत मदनी ने उनको बुलाया और उन्होंने सिर्फ नमाज परवाज कहा और कहा अगर किसी की नमाज अच्छी हो जाएगी तो पूरा दीन अच्छा हो जाएगा। सच बताओ कितने लोग नमाज पढ़ने वाले, सही माना में बहुत, बंबई के मुसलमान इसमें बहुत आगे हैं। बेशक आप सही जकात देते हैं, अल्लाह पाक आपके माल में बरकत अता फरमाए, आपकी इज्जत में बरकत अता फरमाए, लेकिन क्या सब मुसलमान जकात दे रहे हैं? जकात का मसला नहीं मालूम। और अगर कहा जाए जकात का कोई मसला बताए तो कहते मौलाना खुश्क तकरीर कर रहे हैं। कितने मुसलमान सूद खा रहे हैं, कितने मुसलमान सूद ले रहे हैं और सूद दे रहे हैं। कभी फुर्सत में सुन लेना, बड़ी है दास्ता मेरी। मैं कह रहा था कि मैं सिर्फ इशारे आपके सामने पेश कर रहा हूं और मैं ये बताना चाहता हूं कि मुसलमानों सही माना में मुसलमान बनो तो अल्लाह की तरफ से दीन की हिफाजत के लिए पूरे पूरे मुहाफिज नजर आएंगे। खाने काबा जो एक बेबोल की इमारत है लेकिन अल्लाह इसको भी बोल देगा, हजर अस्वद जो बजायर बेबोल का पत्थर है अल्लाह इसको भी बोल देगा। इसको गिराने के लिए जब अब्रहा आया हाथी लेकर के तो क्या हुआ, अब्दुल मुत्तलिब उसी दिन उनके ऊंट चोरी हो गए, खो गए, ढूंढने के लिए पहुंच गए जहां अब्रहा का लश्कर था, वहां पहुंच गए, मेरे ऊंट तो नहीं आए। कहा हां तुम्हारे ऊंट हमारे पास है मगर तुम बड़े अहमक आदमी हो, तुम अपने ऊंटों के चक्कर में हम तुम्हारा काबा गिराने आए। कहा सुनो मैं ऊंटों का मालिक हूं लिहाजा ऊंट ढूंढने आया हूं, जो काबे का मालिक है वो काबे की खुद हिफाजत करेगा, वो काबे की खुद हिफाजत करेगा। इन्ना लिल्बैति रब्बन यहमी, बैतुल्लाह का रब है वो उसकी हिफाजत करेगा। तो लिहाजा मुसलमानों आज हम तुमसे न कहें, सच बताओ आज हम तुमसे कह रहे हैं कौन है जो नामू से रिसालत से टकराए,
कौन है जो तहफ्फुज़ नामू से सहाबा से टकराए, कौन है जो कुरान की अजमतों से टकराए, कौन है जो हदीस से टकराए। जो टकराएगा वो पाश पाश हो जाएगा, टुकड़े टुकड़े हो जाएगा, लेकिन हम सही माना में कुरान पढ़ने वाले बन जाए। सही माना में हम कुरान पढ़ने वाले, उसी को अल्लाह कह रहा है वैदियम कुरुबिकल्लदीन कफरू लियुस्बितूका औ यक्तुलूका औ युखरिजूक। वो वक्त याद करो जब ऐ पैगंबर तुम्हें कत्ल करने वाले भी थे, राय कर रहे हैं, मशवरा कर रहे हैं इनको कत्ल कर दें, इनको शहर से भगा दें, इनको कैद खाने में डाल दें, ये तो आजिज किए हुए हैं, सारे खुदाओं की नफी करके एक खुदा की इबादत करवाना चाहते हैं, फिर इन बुतों का क्या होगा, कैसे काम चलेगा। अल्लाह कह रहा वयम कुरून वयम कुरुल्लाह, ये अपनी अपने अपनी कयादियों मक्कारियों में लगे हुए हैं और अल्लाह अपनी तदबीर फरमा रहा है। और अल्लाह से बेहतर तदबीर फरमाने वाला कौन है। ए मुसलमानों कान खोल के सुन लो, और जहां जहां तक आवाज जाए ये बात सबके कानों में मैं पहुंचाना चाहता हूं कि वयम कुरून वयम कुरुल्लाह, ये अपना काम कर रहे हैं करने दो, अल्लाह अपना काम कर रहा है। अल्लाह से कौन लड़ने के लिए दांत रखता है, हाथ रखता है, पैर रखता है, किसके पास, अल्लाह को उड़ाने के लिए और खत्म करने के लिए मिसाइल। आज तुम अपना सड़ा मुंह सौंधा कर रहे हो, यहूदियों के साथ मिले मिले हुए ये ईरानी और ईरानी जहन रखने वाले तमाम वो लोग कि जो काबे में हुकूमत के ख्वाब देख रहे हैं जैसे खुमैनी थे, काबे में हुकूमत मदीने में हुकूमत के ख्वाब, तुमने मिसाइल दागा, रास्ते में वो मिसाइल खत्म कर दिया गया। अगर सऊदी फौज न भी होती तो भी अल्लाह काबे का खुद मुहाफिज है, कोई परेशानी की जरूरत नहीं। हम मुसलमान बने, वाकई शरीयत वाले बने, तब तो शरीयत की हिफाजत करेंगे। मैं रुपए की हिफाजत कर रहा हूं, मियां आपकी तो जेब खाली है, आप काहे की हिफाजत कर रहे हैं। एक आदमी आके बराबर खड़ा, हटो कहीं तुम जेब न काट लो। मियां आपकी जेब के अंदर तो दो चार भुनगे पड़े हुए, बोट पड़ा हुआ है, आप जलसे से उठ के आए हैं, आपकी जेब में कुछ है ही नहीं तो आप हिफाजत का है, कुछ हो तो उससे हिफाजत करो। कहीं ऐसा तो नहीं है कि शरीयत को तार तार हम खुद कर रहे हैं। अगर हम खुद कर रहे हैं तो हमें तौबा करना चाहिए। मैं समझता हूं मैं दो मिनट मैंने ज्यादा बयान किए, इन्होंने 10 बजने में 5 मिनट पहले का ऑर्डर दिया था। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह। मोहतरम हजरात एक मिनट हजरत बैठे, आप बैठे, दो आपको ही करानी है। ये अंजुमन का इजलास जिसका आज दूसरा दिन है, सदर अंजुमन मौलाना जैनुद्दीन खान साहब की सदारत में इजलास रवा दवा है। अल्हम्दुलिल्लाह आज दूसरा दिन बख़ैर आफियत तकमील को पहुँचा। कल आइंदा इंशाअल्लाह मौलाना सलमान बिजनौरी साहब उस्ताद हदीस दारुल उलूम देवबंद और जमीयत उलमा हिंद के जनरल सेक्रेटरी मौलाना महमूद मदनी साहब इंशाअल्लाह उनके खिताबात होंगे, और मशहूर शायर इस्लाम कारी एहसान मोहसिन साहब भी कल स्टेज की जीनत होंगे। मुफ्तीदुर्रहमान साहब कुछ कहना चाहते हैं जी। क्या देखिए, जैसा कि ऐलान किया गया कि मुस्लिम पर्सनल्ला की दस्तखती मुहिम अभी ख़त्म नहीं हुई है, आप हजरात ने काफ़ी हिस्सा लिया होगा इससे इनकार नहीं है, लेकिन अभी बहुत से मकामात तक हम नहीं पहुंच सके। स्टेज पर वो फारम मौजूद हैं, बहनों के पास भी वो फारम भिजवा दिए गए हैं। आप सब हजरात जाते हुए आज फारम लेकर जाइए, कल लाकर जमा कर दीजिए, और उसके बाद दारुल इमदादिया मौलाना महमूद साहब दरियाबादी इन लोगों से आप रابطہ रखेंगे। इस मुहिम को जारी रखिए, अभी काम बहुत कुछ करना बाकी है जी। जिन किताबों का ऐलान मौलाना अब्दुल बासित साहब ने किया था, अब्दुल बासित साहब ने तफसीर है उसमें, मैं इख्सार से अर्ज़ कर रहा हूँ दोस्तों, 150 रुपये जो हम चाय और पान में खर्च कर देते हैं, कम अज़ कम उतना पैसा दीनी किताबों के ख़रीदने में लगाएं, इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। ये किताबें रोज़ रोज़ नहीं मिला करती, मखसूस उनवान के तहत कम से कम कीमत में किताबें और सीडीज़ फराहम की गई हैं। गेट के निकलते हुए
दोनों जानिब दुकानें लगी हुई हैं, किताबों को लीजिए, सीडीज को लीजिए, बहुत फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। अदब और एहतराम के साथ बैठिए। हमारे आज के मुकर्रर खुसूसी हज़रत मौलाना अब्दुल अलीम साहब फारूकी मुद्दज़िल्लाहु अली की दुआ पर मजलिस का इख्तिताम होगा। अदब के साथ बैठ जाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुभानअल्लाह व बिहम्दिही सुभानअल्लाहिल अज़ीम। لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير آمين لا إله إلا الله محمد رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ऐ अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे, हमको नेकियों की तौफीक नसीब फरमा दे। ऐ अल्लाह हमारी शरीयत की हिफाजत फरमा और हम में से हर शख्स शरीयत का सचमुच नुमाइंदा बन जाए। ऐ अल्लाह अपने करम से इस सिलसिले में जो जो मेहनतें जहाँ जहाँ भी जिस जिस अंदाज से हो रही हैं, ऐ अल्लाह उन सब को करीब कबूल फरमा दे। ऐ अल्लाह अपने करम से हम सबको नमाजी बना दे। ऐ अल्लाह हम सबको कुरान पढ़ने वाला, तिलावत करने वाला बना दे। ऐ अल्लाह अपने करम से पड़ोसियों का हक अदा करने वाला बना दे। माँ बाप की इज्जत और एहतराम करने वाला और माँ बाप के हुकूक अदा करने वाला बना दे। ऐ अल्लाह अपने करम और अपने फजल से हमको तालीम अता फरमा, कुरान अता फरमा, हदीस अता फरमा, दीन अता फरमा, दुनिया का इल्म अता फरमा। ऐ अल्लाह मुसलमानों में पायलट बन के तैयार हों, मुसलमानों में बड़े बड़े कमिश्नर बन के तैयार हों, और ऐ अल्लाह तासुब को, बुराई को हमारे मुल्क से दूर कर दे। हिंदुओं, मुसलमानों में, सिखों में, ईसाइयों में, जितने हमारे मुल्क के बासी हैं, ऐ अल्लाह इन सब के दिलों के अंदर आपस में मेल मोहब्बत की फिजा कायम फरमा। ऐ अल्लाह बुरी बात से, बुरे काम से, नफ्स और शैतान के धोखे से ऐ अल्लाह हमारी हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह वो उलमाए इकराम जो यहाँ स्टेज पर जलवा अफरोज हैं, ऐ अल्लाह इन सब की हिफाजत फरमा, और जो यहाँ नहीं हैं, बड़े बड़े हमारे मदारिस हैं, ऐ अल्लाह उन सब की हिफाजत फरमा। दीन का काम जमात की शक्ल में जो चल रहा है, ऐ अल्लाह इसकी हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह जमात के कामों को आगे बढ़ा। ऐ अल्लाह अपने करम से, अपने फ़ज़्ल से इसकी नुसरत फरमा, इसकी मदद फरमा। ऐ अल्लाह अपने करम से हम सबको ईमान पर जिंदा रख, ईमान पर मौत दे, ईमान वालों के साथ हमारा हश्र फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन बिरहमतिका या अर